ਲਓ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਹਰਮਨ ਪਿਆਰੇ MLA ਬਡਾਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦਲਮੇਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖੱਟੜਾ ਸਾਹਿਬ, ਸਮੁੱਚੀ ਟੀਮ ਅੱਜ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਪਹਿਲਵਾਨ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੋਟੀ ਦੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਆ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਦੋਨੋਂ ਚੈਂਪੀਅਨ ਆ। ਔਰ ਬੜੇ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਸੱਦਾ ਪੱਤਰ 'ਤੇ MLA ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਖੱਟੜਾ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਆ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇਣ ਲਈ। ਔਰ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ ਦੀ ਸਮੁੱਚੀ ਟੀਮ, ਲਓ ਇੱਧਰ ਦੋਨੋਂ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਬਡਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਰਦਾਰ ਦਲਮੇਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖੱਟੜਾ, ਸਕੱਤਰ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਇਹਨਾਂ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ UK ਦੇ ਸੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਇੱਕ ਯਾਦਗਾਰੀ ਸਨੈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਸ਼੍ਰੀ ਸ਼ਮੀ ਪ੍ਰਿਆ, ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੋਹਤਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਭੱਜੀ ਖੀਰਾ ਵਾਲੀ ਤੋਂ ਸਮੁੱਚੀ ਟੀਮ ਬਿੰਦਰ ਨਵੇਂ ਪਿੰਡੀਆ, ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਪਹਿਲਾ 11 ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਲੇ ਮਹੱਲੇ 'ਤੇ ਚੈਂਪੀਅਨਸ਼ਿਪ 'ਤੇ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਹੋਏ, ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਪੁਆਇੰਟਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰੂਲ ਜਿਹੜੇ ਕੁਛ ਚੇਂਜ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਸਿੱਧਾ ਅਗਰ ਮੋਢੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ ਤਾਂ ਸਿੱਧਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾਈਫਾਲ ਜਿਹੜੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਮੰਨੀ ਜਾਏਗੀ। ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਕੈਰੀਅਰ ਪਹਿਲਵਾਨੀ ਦਾ ਇਕੱਠਿਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਅਖਾੜੇ ਖੰਨੇ ਤੋਂ। ਰੂਬਲਜੀਤ ਇੱਕ ਵਾਰ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਦੇ, ਰੂਬਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਤਾੜੀਆਂ ਲਾ ਦੇ ਬਬਰ ਸ਼ੇਰ ਲਈ, ਤੇ ਨਾਲ ਗੁਰਸੇਵਕ ਸਿੰਘ ਕੁੱਦੂ ਏਸ਼ੀਆ ਦਾ ਸਿਲਵਰ ਮੈਡਲਿਸਟ, ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਸ਼ਤੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਵਾਹ ਵੀ ਵਾਹ ਕਿ ਮੱਝਾਂ ਸਾਲ ਸਾਲ ਚੁੰਗੀਆਂ ਨੇ ਬੂਰੀਆਂ, ਮਾਂ ਨੇ ਕੁੱਟ ਕੁੱਟ ਕੇ ਖਵਾਈਆਂ ਮੈਨੂੰ ਚੂਰੀਆਂ, ਜਦੋਂ ਲਾਈਦਾ ਗਰਾਊਂਡ ਵਿੱਚ ਗੇੜਾ ਐ ਮੇਨੀ ਤਾਰੀਫਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਨਾ ਬੋਲਦਾ ਸਪੀਕਰਾਂ 'ਚ ਮੇਰਾ ਐ ਮੇਨੀ ਤਾਰੀਫਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਰੂਬਲਜੀਤ ਜਦੋਂ ਅਖਾੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੜਦਾ ਹੈ, ਸਲਾਮੀ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਵਾਕੇ ਦਰਸ਼ਕ ਜਿਹੜੇ ਅਸ਼ ਅਸ਼ ਉੱਠਦੇ ਆ। ਉਮਰ ਹਾਣ ਪ੍ਰਵਾਨ ਦੋਨਾਂ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਦਾ, ਤੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਸ਼ਤੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, 10 ਮਿੰਟਾਂ ਦਾ ਸਮਾਂ ਇਸ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੋਏਗਾ, ਚੱਲਦੀ ਹੋਈ ਕੁਸ਼ਤੀ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ, ਪਹਿਲਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ, ਤੇ ਨਾਲੀ ਵੇਖਦੇ ਆ 11ਵਾਂ ਹੋਲਾ ਮਹੱਲਾ, ਇਹ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਏ। ਸਮਾਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਖਿਸਕਦਾ ਹੋਇਆ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲੱਲੀ ਪਹਿਲਵਾਨ ਹੋਰਾਂ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਦੇਖ ਰੇਖ ਦੇ ਹੇਠ ਸਮੁੱਚੀ ਟੀਮ ਨੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਵਰਕ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਕੁਸ਼ਤੀਆਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਨੰਦ ਲੈਂਦੇ ਹੋ। ਨਈ ਰੀਸਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿ ਗੱਭਰੂ ਪੁੱਤ ਪੰਜਾਬ ਦੇ, ਤੁਰਦੇ ਵੱਖਰੀ ਤੋਰ ਹੈ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਦਲੇਰੀਆਂ, ਤੇ ਜੁੱਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ੋਰ, ਤੇ ਜੁੱਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ੋਰ। ਕਹਿੰਦੇ ਲਾਲ ਰੰਗ ਦੇ ਨਗੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੂਬਲ ਹੈ, ਰੂਬਲ ਜੀ ਤਰੰਗੀ ਅਖਾੜਾ ਆਲਮਗੀਰ, ਪਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਹੈ ਇਹ ਹੈ ਗੁਰਸੇਵਕ ਸਿੰਘ ਕੁੱਦੂ ਖੰਨਾ, ਬਠਿੰਡੇ ਏਰੀਏ ਦਾ ਜੰਪਲ, ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਬਠਿੰਡੇ ਦਾ ਜੰਪਲ, ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ੋਰ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਆਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੀਮ ਸਾਵਲੇ ਮਰਮਰ ਚੋਂ ਹਨ ਸਿਲਪੀ, ਅੰਗਾਂ ਚੋਂ ਖੁਸ਼ਬੋ ਆਵੇ, ਚੰਦਨ ਦਾ ਜੰਗਲ ਪਿਆ ਸੜੇ, ਔਰ ਗੁੱਤਾ ਕੇ ਗੱਭਰੂ ਇਹ ਭਿੜਦੇ ਹੋਏ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਦਾ, ਔਰ ਕੱਲੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤਿੰਨ ਟੋਲੇ ਮੰਨੇ ਗਏ ਨੇ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦੇ ਨੂਰੁਦੀਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਔਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਆਪਣੇ ਮਿੱਤਰ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਮਾਈਕ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੋਰ ਦਿਓ। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੀ ਹੋਈ ਕੁਸ਼ਤੀ, ਕਹਿੰਦੇ 2-2.5 ਕੁ ਮਿੰਟ ਜਿਹੜੇ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦੇ ਹਜੇ ਬੀਤੇ ਨੇ, ਸਮਾਂ 2.5 ਕੁ ਮਿੰਟ ਦਾ ਬੀਤਿਆ, ਪਰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਅੰਕ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਹਿਲਵਾਨ ਨੇ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਬੜੀ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਈ, ਗੁਰਸੇਵਕ ਸਿੰਘ ਕੁੱਦੂ ਜੀ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਏਸ਼ੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਲਵਰ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤੇ ਹੈ, ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦੇ ਨਗੋਟੇ 'ਚ, ਭਰਮੇ ਜੁੱਸੇ ਦਾ ਮਾਲਕ, ਪਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੰਨਣ ਹਾਰੇ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਭਾਰਤ ਕੇਸਰੀ,
हुण जे भारत कुमार का खिताब जीतने वाला रूबलजीत रंगी रंगी परिवार का हीरा पहलवान नरेंद्र नंदे का सुपुत्र जिहड़ा मैदान दे विच कुश्ती लड़ रहा है। हौली हौली समा जिहड़ा खिसकदा जा रहा है, गल समय दी होनी है कि जितदा कौन है हरदा कौन है। वाकया बिंदरा गल समय दी होनी है कि ताकत भी है फकर भी है अपनी मेहनत पर, मगर मैदान जंग में कुछ मुकद्दर की भी बात होती है। गल कहते मुकद्दर दी होगी, गल किस्मत दी होनी है कि होले महले दी ऐस चैंपियनशिप दे विच आनंदपुर साहब दी धरती ते फाइनल कौन लड़दा है, ये तो गल समय दी होनी है। चलती हुई कुश्ती ते नाली अगली गल दर्शन बड़ी जी। थैंक यू। इस तो उपरंत सैमीफाइनल मुकाबला 125 किलो भारा और दोने स्टार खिडारी ने पहलवान, और जेड़ा इन्हां चो जितेगा वो फाइनल च पहुंच जाएगा। दूजा सैमीफाइनल सेठी सोहड़ा ते गौरव मलकपुर के दरम्यान होगा, जेडे कि दा पेच दे बहुत ही निग्गर जुस्सियां दे मालिक हंडे वरते पहलवान होणगे। ते मैं थोनू पहला भी कहा सी कि कुश्ती बहुत ही प्यारी इराक ईरान तो चलती हुई और साडे भारत दे विच पहुंची, और अजकल दुनिया के कोने कोने दे विच कुश्ती लड़ी जा रही, जिवें जापान दे विच सोमो पहलवान खाड़े तो बाहर करते ने, और इवें जिवें हर एक दौर दे विच नवे नवे जिहड़े दा ने वो जुड़ते ने कुछ कट्टे जाते ने, जिमें बालीवाल नू बनैटोनैट कहिंदे नौ नौ हुंदे, इवें जिवें सारियां खेडां दे विच जुड़दे ने जिहड़े दा पेच ने। मैं अगली गल लई फिर मित्रां दे हवाले माइक कर लो। मैदान दे विच चलदी होई कुश्ती दर्शकां नाल जरूर जानकारी सांझी करिए कि कई बार लगता कहिंदे कुश्ती बड़ी ठंडी चलती है कि पहलवान कुछ करदे नहीं हैगे, पर पता उदो लगता कहिंदे हुण जदों मैदान दे विच धौणा वजदी है कि भावें हैमर वज लै इक्को जी गल है। इस वेले कैरी लगन की गल की सी नौजवान ने अरूबले, पर समा कहिंदे हाले किसे भी अदा जिहड़ा समा बीत गया, नाली टाइम कीपर साहब आखदे भी अदा समा बीत गया पर पॉइंट हाले किसे नूं नहीं मिलिया। लो अरूबल जी एक बार ताड़ियां ला दे अरूबल लई, दो पॉइंट जिहड़े हासिल कीते ने अंक जिहड़े 2-0 2-0 दे हिसाब नाल जिहड़ी कुश्ती चलदी है। अरूबल जी 2 गुरसेवक सिंह को 2 खन्ने वाला 0 मैदान दे विच चलदी होई कुश्ती ते नाली देवानंद जी जिहड़े के इस वेले रैफर दीआं सुभावां दे रहे ने, ते मैदान दे विच कुश्ती दोनों पहलवान फिर तो आमो सामने स्ट्रगल जारी है, संघर्ष जारी है कि जिंदगी दा ना संघर्ष यह पहलवानी दे संघर्ष। मैदान दे विच चलदी होई कुश्ती तुहाडे सामने मुकाबला सख्त है, मुकाबला सख्त है। हाँ जी बड़ी साहब बहुत ही प्यारा मुकाबला तुसीं कबड्डी दा देखे है, दोनों मैच सैमीफाइनल ते आ गए ने। इधरले पासे पहलवान जिहड़े जूझ रहे ने, और मैं फिर बेनती करांगा लाल लंगोटा ते काले लंगोटा वाले दा जिक्र करो कौन कौन ने कित्थों किहड़े खड़े दे ने। बड़ी साहब एजेस गभरू ने लाल रंग दा लंगोटा पाया है, जिला लुधियाणे दे विच नगर पैंदा रंगियां। पहलवान नरेंद्र सिंह होरां दा सुपुत्र कहिंदे जिथे प्यो ने आप तकड़ी कुल पहलवानी की थी, पुत्र भी अद्ध दिन दा रुस्तम है रूबलजीत नाए इस नौजवान दा। ते दूजे पासे गुरसेवक सिंह कुद्दू ए बठिंडे एरिए दा जंपल जिहड़ा मैदान दे विच कुश्ती लड़ रहा है। कुश्ती तुहाडे सामने चलदी है कि हर कोई चाहुंदा है मैं भी मल बणा, ये हर एक दे वस दी गल है नहीं, हर कोई चाहुंदा है, पर पहलवानी बड़ी मुश्किल है बड़ी औखी है कि हर कोई चाहता है मैं भी मल बना, यह हर एक दे वस दी गल है नी। ओ की करूं मुकाबला शेरां दा विच बामा जी दियां वल है नी, मेर परमात्मा दी होवे मेर दीना फिर आन के बंदा पहलवान बनदा, फिर आन के बंदा पहलवान बनदा। बहुत अच्छा, इन्हां दे विच भरम भी पाले गए ने, कहिंदे ने जे जांगिया लाल रंगना होवे तां 2-3 बूंदा शेर दे खून दियां विच रला के रंगिया जावे, जागियां पहनण नाल थोड़े किते पहलवान कहिंदे हारदा नहीं, ये पुरानियां गल्लां ने अज दा विज्ञानक युग है। फिर एक होर कहिंदे काली बिल्ली दियां मुछां कट के जांगिए विच सला के पहनण नाल भी कहिंदे पहलवान ढहिंदा नहीं। जे सच्ची गल कहां तां निकाल ढाक धोबी घुमा के मुल्तानी पुट्ठी मच्छी गोता कस्सा मारना इहो जे दा इन्हां च चलदे ने। और मेरे मित्रों ये जना खने दे वसदा रोग नहीं, और रस्से चढ़ने
ਕਹੀ ਨਾਲ ਖਾੜੇ ਗੁੱਡਣੇ ਕਿੰਨੀ ਕਿੰਨੀ ਕਹੀ ਭਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਔਰ ਕੀ ਖਾਂਦੇ ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗਾ ਤੇ ਲਓ ਫਿਰ ਮੈਂ ਮਾਈਕ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਦਾ ਹਾਂ ਦੋਨੋਂ ਪਹਿਲਵਾਨ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਵੀ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ 2 ਮਿੰਟ ਦਾ ਬਾਕੀ ਹੈ 8 ਮਿੰਟ ਦਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦਾ ਬੀਤ ਗਿਆ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 2-0 ਕੁਸ਼ਤੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਏਸ਼ੀਆ ਦਾ ਸਿਲਵਰ ਮੈਡਲਿਸਟ ਗੁਰਸੇਵਕ ਸਿੰਘ ਕੁੱਦੂ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦੇ ਨਗੋਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਪਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਰੁਬਲਜੀਤ ਰੰਗੀ ਆਲਮਗੀਰ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੁਸ਼ਤੀ ਲੜ ਰਿਹਾ ਚੱਲਦਾ ਹੋਇਆ ਸਮਾਂ ਇਹ ਅਗਲੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਲਈ ਸੋਨੀ ਸਿਹੋੜਾ ਗੌਰ ਪਹਿਲਵਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਜੰਪਲ ਹੈ ਅਖਾੜਾ ਮਲਕਪੁਰ ਮਨਸਾ ਕੋਜੀ ਹੋਰਾਂ ਉੱਚੇ ਤੌਰ ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੁਭਾਵਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਵਾਕਿਆ ਉਹ ਵੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਚੋਟੀ ਦੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਗੌਰਵ ਬੜਾ ਲੜੰਤ ਹੈ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਹੋਣੀ ਅਗਲੀ ਵੀ ਸੈਮੀ ਫਾਈਨਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਪਹਿਲਾ ਸੈਮੀ ਜਿਹੜਾ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਉਹ 1.5 ਮਿੰਟ ਦਾ ਬਾਕੀ ਹੈ ਮਿੰਟ ਕਹਿੰਦੇ 1.5 ਬਾਕੀ ਹੈ ਸਕਿੰਟਾਂ ਵਾਲੀ ਸੂਈ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 2-0 ਲਾਲ ਰੰਗ ਦੇ ਨਗੋਟੇ ਵਾਲੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਦੇ 2 ਪੁਆਇੰਟ ਨੇ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ 0 ਇਹ ਹੈ ਗੁਰਸੇਵਕ ਸਿੰਘ ਕੁੱਦੂ ਤੇ ਨਾਲੀ ਰੁਬਲਜੀਤ ਆਲਮਗੀਰ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਨਹਿਰੀ ਸੰਗਰੂਆਂ ਦੀਆਂ ਹਾਂਜੀ ਬੜੀ ਸਾਹਿਬ ਕਈ ਗੱਲਾਂ ਮਿੱਥਾਂ ਬਣ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਘੋਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਖਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਗਾਮਾ ਭਲਵਾਨ ਆ ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਦਾਰਾ ਭਲਵਾਨ ਹੈ ਆਹ ਦੌੜਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਗੇ ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਮਿਲਖਾ ਸਿਉਂ ਹੈ ਕਬੱਡੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਗੇ ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਹਰਜੀਤ ਬਰਾੜ ਜਾਂ ਫਿੱਡੂ ਬਣ ਗਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਦਾਰੇ 2 ਹੋਏ ਨੇ ਘੋਲਣ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਦੁਲਚਾਪੁਰੀ ਆ ਔਰ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ 6 ਫੁੱਟ 7 ਇੰਚ ਕੱਦ ਵਾਲਾ ਇਹਦੇ ਹੱਥੋਂ ਕਤਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਜੇਲ੍ਹ ਹੋਈ ਹੱਥ ਘੜੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਪਰ ਘੁਲਣਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਦੂਜਾ ਦਾਰਾ ਧਰਮੂ ਚੱਕੀਆ ਜੋ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ 1928 'ਚ ਜੰਮਿਆ ਸੀ ਪਿਓ ਭਾਰ ਚੁੱਕਦਾ ਸੀ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਜੂੜਾ ਲਾਤਾ 6 ਫੁੱਟ 2 ਇੰਚ ਕੱਦ 50 ਇੰਚ ਛਾਤੀ ਸੀ ਦਾਰੇ ਦੀ ਅੱਜ ਵੀ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਹ ਵੱਡਾ ਦਾਰਾ ਬਣਿਆ ਫਿਰਦਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਕਹਾਂਗੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਤਦਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਅੱਗੇ ਮਿੱਥ ਬਣੇਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਲਓ ਸਮਾਂ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦਾ ਸਮਾਪਤ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਵਾਨ ਰੂਬਲਜੀਤ ਰੰਗੀ ਅਖਾੜਾ ਆਲਮਗੀਰ ਜੇਤੂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਲਾ ਦਿਓ ਫਾਈਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਸ਼ਤੀ ਹੋਏਗੀ ਆ ਵੀ ਸੋਨੀ ਸਿਹੋੜੇ ਵਾਲਿਆ ਵੇਖੇ ਦੂਜਾ ਸੈਮੀ ਫਾਈਨਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਗੌਰਵ ਕਹਿੰਦੇ ਹਿਮਾਚਲ ਦੀ ਗੋਲੀ ਆਖਦੇ ਜਿਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਕੁੱਦਿਆ ਆ ਚਿੱਟੇ ਰੰਗ ਦੇ ਨਗੋਟੇ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਗੌਰਵ ਹੈ ਇਹ ਹਿਮਾਚਲ ਦਾ ਮਾਣ ਹੈ ਹਿਮਾਚਲ ਦੀ ਗੋਲੀ ਆਖਦੇ ਆ ਲੜਾਂ ਤਾਂ ਕੁਸ਼ਤੀ ਵੇਖੀ ਫਿਰ ਵੇਖੀ ਦਿਲ ਖੁਸ਼ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸਿਉੜਾ ਕਾਲੇ ਜਾਂਗੀ ਵਾਲਾ ਸੋਨੀ ਸਿਉੜਾ ਗੌਰਵ ਮਲਕਪੁਰ ਮਿੱਟੀ ਰੰਗੇ ਲੰਗੋਟ ਵਾਲਾ ਤੇ ਇਹ ਦੋਨੇ ਹੀ ਹੰਡੇ ਵਰਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦਾ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾ ਵਰਤ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਭਰੂ ਨੇ ਲਓ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਭਾਵੇਂ ਮਿੱਟੀ ਦੀਆਂ ਕੁਸ਼ਤੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਭਰੂਆਂ ਦੀਆਂ ਕੁਸ਼ਤੀਆਂ ਬਰਾਬਰ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਅੱਜ ਕਹਿੰਦੇ ਪੁਆਇੰਟਾਂ ਦੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਹੈ ਗੌਰਵ ਲੜਾਂਦਾ ਪਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੋਨੀ ਭਾਵੇਂ ਸੁਭੱਦਰ ਜੇ ਕੱਦ ਵਾਲਾ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਮੀ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਨਾਲ ਕੁਸ਼ਤੀਆਂ ਲੜੀਆਂ ਭਾਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ 25 ਸਕਿੰਟ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨਹੀਂ ਲਾਏ ਨੇ ਕੱਲ ਦੇ ਨੇ ਢਾਉਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਇਹ ਗੌਰਵ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਮਲਕਪੁਰੀਏ ਦੀ ਔਰ ਚਿੱਟੇ ਜਾਂਗੀ ਵਾਲੇ ਦੀ ਇਹਨੇ ਇਹ ਮਨਸਾ ਸਿੰਘ ਦਾ ਹੈ ਮਨਸਾ ਸਿੰਘ ਰਿਟਾਇਰਡ DSP ਹੈ ਬੜੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਲੜੰਤ ਵੇਖਿਓ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਦੀਆਂ ਲੜਨੀਆਂ ਵੇਖਿਓ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਗੌਰਵ ਪਹਿਲਵਾਨ ਹਿਮਾਚਲ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਮਨਸਾ ਕੋਜੀ ਉੱਚੇ ਤੌਰ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੈ ਖੰਨੇ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਗਰ ਵਸਦਾ ਮਲਕਪੁਰ ਨਹੀਂ ਰੀਸਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤਾੜੀ ਲਾ ਦਿਓ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਰੀਸਾ ਨਹੀਂ ਰੀਸਾ ਇਹਨੂੰ ਗੌਰਵ ਆਖਦੇ ਆ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਪੂਰਾ ਜਾਨ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿਹੜਾ ਗੌਰਵ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਇਹ ਰੈਫਰੀ ਆ ਦੇਵਾਨੰਦ ਏਅਰ ਫੋਰਸ ਦੇ ਏਸ਼ੀਆ ਦੇ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਜੇਤੂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਔਰ ਇੱਕ ਅੰਕ ਬਟੋਰਿਆ ਹੈ ਗੌਰਵ ਮਲਕਪੁਰ ਨੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਹਾਂ ਦਾਇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਇੱਕ ਅੰਕ ਲਿਆ ਤੇ ਲਓ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੀ ਹੋਈ ਕੁਸ਼ਤੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜ਼ੋਰ ਕਹਿੰਦੇ ਪੂਰਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ ਗੱਭਰੂਆਂ ਦਾ ਸੋਨੀ ਸਿਹੋੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਵੇਂ ਵੱਡੇ ਸੋਨੂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਭਾਵੇਂ ਪਰਮਿੰਦਰ ਡੂਮਛੜੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਇਸ ਗੱਭਰੂ ਨੇ ਇੱਕ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਾਕ ਜਮਾ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੈ ਸੋਨੀ ਸਿਹੋੜਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਵਾਨ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਇਹ ਹਿੰਦੂ ਪਹਿਲਵਾਨ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਵੀ ਪਹਿਲਵਾਨ ਐਕਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਚਾਹੀਦਾ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੰਡੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਜਿਹੜੇ
बिल्कुल नहीं चाहिए। आनंदपुर साहब स्पोर्ट्स क्लब यूके वाले वालों ये विशेष तौर पर जी गल कही जा रही है भी एक्शन जरा स्ट्रगल जरूर चाहिए कुश्ती के ठंडी कुश्ती जी बिल्कुल नहीं चाहिए। जेड़ा पहलवान रोकेगा वो विरुद्ध एक्शन लिता जाएगा। दोनों ही पहलवान ध्यान देन ते नाल ही रैफरी साहबान भी ध्यान देन। समा कहते कुश्ती का हाले एक सैकेंड एक मिनट 40 सैकेंड बीते ने कुश्ती दे। हाँ जी बड़ी साहब मैं तो एक गल होर दसदा पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाले सरदार पहलवान का जिक्र आता है इनसाइक्लोपीडिया ऑफ सिखिज्म दे विच किकर से आता। वो कहिंदे पूरा आर्टिकल दिता उहदे विच लाइब्रेरी च पिया है ते लाहौर तो 34 किलोमीटर दक्षण वल घणीए के पिंड पैंदा उत्थे दा सी किकर सिंह और जम्मू दे राजे ने बिजली दी मशीन नूं हथ पवाता छड्या नहीं सी। इवें जिवें टोंक रियासत दे राजे ने कपड़िया की भारी पंड चुक के 70 पौड़ियां चढ़ाया कोई नहीं सी चढ़िया। 1898 विच मोती लाल नेहरू तो लखा रुपया मंगया सी एडवांस घुल की खातर। 1910 दे विच इलाहाबाद नुमाइश लगी और मजूमदार लिखदा कि मैं 7.80 इंच सी किकर सिंह दी और अज देखते हैं ओदी रीस कौन करदा इन्हां विचों जिवें कि मैनूं कोच साहब दस रहे ने गौरव मलकपुरिया और 25 सकिंटा ढौंदा रहा हरेक नूं ते अज कुंडियां दे सिंघ फसे ने। देखदे आ इह चगाठियां वर्गे गभरू किवें पंजाब दा नां होर उच्चा करनगे। दोनों ही भारत दे चोटी दे सितारे ने इह। दोनों पहलवान ध्यान देण भी एक्शन कुश्ती दे विच संघर्ष चाहीदा है। एक पॉइंट जिहड़ा हाले तक गौरव मलकपुर दे हिस्से चिट्टे रंग दे नगोटे वाले पहलवान दे हिस्से एक पॉइंट है जिहड़ा रूपल दे नाल ओ मैदान विच नहीं रिसा उठी होई मां मिट्टी दी धूड़ वाकया मुकाबला कहिंदे थोड़ी जी तेजी आई सी कुश्ती दे विच पहलवान जरूर तेजी वरतण ते नाले बेनती करदे आ भी पहले सैमी दे जिहड़े टीमां ने ओह जरूर अनाउंस कर दिओ। भुल्लर साहब ए 1.5 लाख का पहला नाम होगा रूबल दे नाल ओ भिड़ूगा जिहड़ा ए सैमीफाइनल चो जितूगा और देखदे आ। और उधर रूबल भी देखदा है कि कौन वाधू रहिंदा है। अंक तुसी सुन नहीं लए ने मेरे साथी तो कि कीदा अगे है और देखदे आ। बहुत मिट्टी की कुश्ती जुगा जगंतरा तो चलती आ रही है। हेलो लो मैदान दे विच चलदी होई कुश्ती पॉइंट जिहड़ा 1-0 मैदान दे विच चलदी होई कुश्ती एक पॉइंट जिहड़ा हैगा ओ गौर पहलवान मलकपुर ते दूजे पासे सोनी पहलवान सिहोड़ा। हैलो कबड्डी दे जिहड़े सैमीफाइनल मैच खेडे जाने हैं पहला सैमीफाइनल रोपड़ ते फरीदकोट दे दरमियान खेडिया जाना दूजा सैमीफाइनल हुशियारपुर ते तरन तरन दीआं टीमां दे विचकार होणे आ। सो जिद्दां ही कुश्ती समाप्त हुंदी है उहदे नाल लगदा ही सैमीफाइनल शुरू होणे आ। दोनों टीमां रोपड़ ते फरीदकोट तैयार रहण। धन्नवाद। इह भुल्लर साहब पहले मिंट दा समां बीत गया दूजे पहले ते दूजे सैमीफाइनल तो बाद नहीं रिसा अच्छा मैदान दे विच असीं फाइनल हाले तक कहिंदे पॉइंट नहीं होया वाह वी वाह तां कि गभरू दम लै लैणगे फाइनल खेडण दे लई कबड्डी वाले। दोनों सैमीफाइनलों तो बाद कबड्डी का फाइनल करा इहदा घोलां का फाइनल करा दिओ तां जो कबड्डी वाले दम लै लैणगे फिर फाइनल कबड्डी का करावांगे। ढाक मारी सी पर गल बनी नहीं देखदे आ फिर कौन धोबी पटका मारदा जां ढाक जां फिर खुच कढ़दा और वक्खरे वक्खरे दा ने ये खेड दे और बहुत अच्छा नकाल अधे समय तो जिहड़ा समा उत्ते हो गया कुश्ती का पहलवान जरूर ध्यान देन भी कहिंदे मैदान दे विच कुश्ती दे विच जिहड़ा संघर्ष जरूरी है संघर्ष चलता रहना चाहिए ठंडी कुश्ती जिहड़ी नहीं होनी चाहिए मैदान दे विच चलती हुई कुश्ती क्योंकि जिहड़ा पहला इनाम है वह 1.5 लाख का है 1,50,000 जिहड़ा दिता जाना आनंदपुर साहब स्पोर्ट्स क्लब यूके वालों पहला इनाम 1.5 लाख का है। सारे जिहड़े पहलवान ध्यान देणगे उधर रूबलजीत कहिंदे फाइनल दे विच प्रवेश कर चुके हैं पर इस वेले वेखांगे भी इस कुश्ती तो कौन जितदा है क्योंकि समा जिहड़ा 4 मिनट बाकी ने 4 मिनट का समा बाकी है बड़ी साहब वेखदे कौन जितदा कौन हरदा नहीं रिसा इहनू सोनी आखदे आ शीरिया बिंदरा आनंद आया फिर कुश्ती का। यह कहिंदे पंजाब केसरी जा चुकिया ये नौजवान
ਇਹਨੂੰ ਸੋਨੀ ਆਖਦਾ ਸਿਹੋੜੇ ਵਾਲਾ ਕਦੇ ਬੰਦੇ ਸੋਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਨਾਲ ਕੁਸ਼ਤੀ ਕਦੇ ਪਰਮਿੰਦਰ ਦੂਸਰੀ ਦੇ ਨਾਲ 6 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਗੱਭਰੂ ਨੇ ਕੁਸ਼ਤੀ ਜਿੱਤੀ 6 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਈਨਲ ਹੋਏਗਾ ਅਰੂਬਲਜੀਤ ਰੰਗੀ ਅਖਾੜੇ ਆਲਮਗੀਰ ਨਾਲ ਸੋਨੀ ਸਿਹੋੜੇ ਦਾ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਭੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ ਟੀਮਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਦੇ ਦਿਓ ਵਧਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਲਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਫਾਈਨਲ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਪਹਿਲਵਾਨੀ ਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਸੀਰਾ ਬਾਈ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਦੋਨੇ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਕਰਾ ਕੇ ਗੱਭਰੂ ਕਬੱਡੀ ਵਾਲੇ ਦਮ ਮਾਰਨਗੇ ਫਿਰ ਫਾਈਨਲ ਕੁਸ਼ਤੀਆਂ ਦਾ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਫਿਰ ਫਾਈਨਲ ਕਰਾਈਏ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਤੇ ਬਹੁਤਾ ਕੁਝ ਨਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਇਹ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਹੁਣ ਵੀ ਭਾਈ ਖੇਡ ਹੋ ਗਿਆ ਖਤਮ ਚੌਧਰੀ ਘਰ ਨੂੰ ਜਾਓ ਉਹ ਕਿਸੇ ਜੱਟ ਨੇ ਰਮਤੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲਿਆਓ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਖੇਡ ਹੋ ਗਿਆ ਖਤਮ ਚੌਧਰੀ ਘਰ ਨੂੰ ਜਾਓ ਔਰ ਉਹ ਗੱਲ ਹੈ ਆਓ ਕਬੱਡੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜੋੜਦਿਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਉੱਪਰਲੀ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਮੈਂ ਸੰਭਾਲਦਾ ਹਾਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਬੜੀ ਸਾਹਿਬ ਕੁਸ਼ਤੀਆਂ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜਿਵੇਂ ਬੜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਦੋਨੋਂ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਖੇਡੇ ਜਾਣੇ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਸ਼ਤੀਆਂ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਹੋਊਗਾ ਕੁਸ਼ਤੀਆਂ ਦੇ ਫਾਈਨਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਰੈਸਟ ਮਿਲ ਜਾਊਗੀ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਈਨਲ ਮੈਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਹੋਊਗਾ ਸੋ ਪਹਿਲਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਰੋਪੜ ਅਤੇ ਫਰੀਦਕੋਟ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਹੋਣਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ ਕੋਚਿਸ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ ਵਾਰਮ ਅਪ ਹੋ ਕੇ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਲਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਧੰਨਵਾਦ ਰੂਬਲ ਜੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਰਘਵੀਰ ਸਿੰਘ ਗਰਚਾ ਢੰਡਾਰੀ ਵਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 500 ਰੁਪਈਏ ਐਡਵਾਂਸ ਭੇਜਦਾ ਰੂਬਲ ਕਿੱਥੇ ਆ ਬਈ ਪਹਿਲਵਾਨ ਆ ਜਾ ਪੁੱਤਰਾ ਤੈਨੂੰ 500 ਰੁਪਏ ਦਾ ਗਰਚੇ ਦੇ ਇਹ ਦਾਨੀ ਸੱਜਣ ਨੇ ਦਰਵੇਸ਼ ਉਹ ਬੈਠਾ ਪੱਗ ਵਾਲਾ ਸਰਦਾਰ ਆ ਜਾ ਉਹਦੇ ਹੱਥੋਂ ਹੀ ਦਬਾਵਾਂ ਆ ਜਾ ਗਰਚਾ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦਿਓ ਥੈਂਕ ਯੂ ਆ ਬਈ ਚੀਮੇ ਵਾਲਿਆ ਮਾਈਕ ਸੰਭਾਲ ਤੈਨੂੰ ਚਾਲੂ ਕੱਢਿਆ ਇੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੇ ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੌਡੀਆਂ ਪਵਾਵੇਂਗਾ ਪੁੱਤਰਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭੁਪਿੰਦਰ ਜੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਿੰਦੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਅਗਲੇ ਮੈਚ ਲਈ ਬਾਰੀ ਦੇਵਾਂਗੇ ਸੋ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਹੀ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਸੌਂਸਪੁਰੀ ਆ ਬਲਜੀਤ ਔਰ ਇਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸੁਰਿੰਦਰਪਾਲ ਟੋਨੀ ਕਾਲਾ ਮਾਧਪੁਰ ਔਰ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਔਰ ਚੰਗੇ ਚੰਗੇ ਖਿਡਾਰੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਜਸਵੰਤ ਖੜਗਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣਾ ਲੇਖਾ ਪੱਤਾ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇਗਾ ਬਹੀ ਖਾਤਾ ਕਿ ਇਸ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਬੱਡੀਆਂ ਕੌਣ ਪਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇੱਕ ਟੀਮ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣਾ ਲਓ ਸੀਰਾ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬੈਸਟ ਰੇਡਰ ਅਤੇ ਜਾਫੀ ਕੱਢਣੇ ਨੇ ਹੁਣ ਤੋਂ ਹੀ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ ਮੇਰੀ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਮੱਖਣ ਸਿੰਘ ਝਿੜਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਹੈਲੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਸੂਚਨਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਜੀ ਐਸ ਕਲੇਅਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਮੈਂਟਰੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸੂਚਨਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਖਾਨਪੁਰ ਢੱਡਾ ਨਕੋਦਰ ਦੇ ਲਾਗੇ 23 ਮਾਰਚ ਨੂੰ 41 ਲੋੜਵੰਦ ਲੜਕੀਆਂ ਦੇ ਵਿਆਹ ਕੀਤੇ ਜਾਣੇ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ 203 ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਲੋੜਵੰਦ ਲੜਕੀਆਂ ਦੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਅਤੇ 25 ਨੂੰ ਛਿੰਝ ਮੇਲਾ ਹੋਊਗਾ ਜਿਹੜੀ ਝੰਡੀ ਦੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਹੈ ਉਹ ਪਰਮਿੰਦਰ ਡੂਮ ਛੇੜੀ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਹੋਊਗੀ ਹੋਰ ਦੇਖੋ ਪਹਿਲਵਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਚ ਕਿਹੜਾ ਪਹੁੰਚਦਾ ਅਤੇ 26 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਕਬੱਡੀ ਮੈਚ ਹੋਣੇ ਹੈ ਲੜਕੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਬੈਸਟ ਧਾਵੀ ਅਤੇ ਬੈਸਟ ਜਾਫੀ ਲੜਕੀ ਚੁਣੀ ਜਾਊਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਨੇ ਦੇ ਕਾਂਟਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਕਲੇਅਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਭੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ ਕਮਾਲ ਦੀ ਸੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਔਰ ਦੋਨੇ ਸੱਚ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਮੁੰਡਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪਿੱਠ ਲਾ ਦੇਗਾ ਬੜਾ ਦਾ ਪਾਰ ਪੇਚ ਵਰਤਿਆ ਉਹਨੇ ਔਰ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਪਿਆਰੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਸੀ ਔਰ ਕਬੱਡੀ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਅਨਾਊਂਸ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਅਤੇ ਫਿਰ ਦੂਸਰੇ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਵਾਲੇ ਵੀ ਨੇੜੇ ਰਹੋ ਔਰ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਕ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਭੁੱਖ ਦਾ ਤੇਹ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਡਰੰਮੀ ਵਾਲਾ ਫਿਰਦਾ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਜ਼ਰੂਰ ਪਿਲਾ ਦਿਓ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪੂਣੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇ ਦਿਓ ਜੇ ਕੋਈ ਡਰੰਮੀ ਪਾਣੀ ਵਾਲਾ ਫਿਰਦਾ ਇੱਥੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬੜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਕੁਸ਼ਤੀ ਹੋਈ ਆ ਜੀ ਸਰ ਅਤੇ ਮੈਚ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਬੜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜੀ ਸਰ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ ਕਿਉਂਕਿ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਬੋਲਣ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਦੇਖ ਬਈ
मित्रा तू तोड़दा है पत्थर, ते पत्थर वर्गा तू है नहीं। जे किते पत्थर तोड़दा मर गया तो तू कमेटी इंग्रैज वाली इधर इतों बाहर नहीं जा चन देना, तो मैंने तेन आग्या दिता है पत्थर ना तोड़ कोई होर काम कर लिया कर, ते मेरी बेनती है तुहानू। थैंक यू। और मेरे हाँ रेल गड्डी चला लो, इतने आनंदपुर लाइन पई नहीं, चला लो रेल गड्डी चला लो, पिंदा जी तो पुछ लियो। सरदार अमरीक सिंह सहोता घुद्दा कहने यूके वाले आनंदपुर साहब स्पोर्ट्स क्लब यूके दे ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के मैंबर ने, इवें जिमें नरिंदर सिंह बिल्ला यूके, दलवीर सिंह दिला और यूके, जसवीर सिंह घुमान घूमन यूके, अमरीक सिंह गिल यूके, चेयरमैन ने सिख स्टूडेंट फेडरेशन दे केवल सिंह बुआ वाला, और यूके दे सज्जन ने कश्मीर सिंह अटवाल यूके, सुखदीप सिंह सीरा सीपा यूके, बलदेव सिंह फुल यूके, जतेंद्र सिंह बिलगा यूके, सुरिंदर सिंह सहोता यूके, बलराज सिंह खोसा यूके, बलबीर सिंह सहोता यूके, आई बी एस यूके। ये मैं ता दाव वरत्या है जे मैं ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का जिक्र ना करा तो जिन्होंने तिल फुल पाया है इस खेडां दे जग च, और मेरे लिए चंगी गल नहीं होएगी मैं जिक्र करना लोचदा हाँ। मेरे को कुछ सज्जन होर ने, हरविंदर सिंह बिंदर यूके, जसविंदर सिंह सहोता निनी कहने आसी यूके, सुरिंदर सिंह अतवाल यूके, बलविंदर सिंह चट्ठा यूके, सवर्ण सिंह सवरना यूके, अमरीक सिंह बोपा राय यूके, अमरजीत सिंह रैत यूके, बलजिंदर सिंह बलजिंदरा यूके, और परमजीत सिंह रंधावा यूके, ते हरजिंदर सिंह गिल राणा यूके, कुलवीर सिंह लाला यूके, हरदीप सिंह निजर हैरी कहने यूके, जतेंद्र सिंह दुसान यूके, बिज मनजीत सिंह तोड़ यूके। ये मेरे मित्रों मेरे को इन्ने ना होर ने, अजे मैं जिक्र नहीं करांगा क्योंकि हाफ टाइम दे विच फिर जिक्र करांगा। आओ थानू कबड्डी नाल फिर जोड़िए, जेड़े तुसी असीसा दिंदे हो आनंदपुर साहब स्पोर्ट्स क्लब यूके दे ऑर्गेनाइजरां नू। और मेरे मित्रों अगले साल तो लोगों की मंग पूरी करो, बाहरलियां स्टेटां दियां टीमां भी बुलायो, हो सकिया तो पाकिस्तान की टीम नू भी थोड़े सन्मुख करांगे। और ये मेरी बेनती अपनियां थावां ते बैठे रहो, और मैं कबड्डी खिडारियां दियां तस्वीर अगले साल रिलीज करने के बारे सोच रहा कि बड़े बड़े कदा के खिडारियों दियाँ पूरे कैलेंडर बन, अपने बच्चों को दर्शाओ कि कौन है, जाफी सी या रेडर सी, किहड़े पिंड दा किहड़े जिले दा, पत्रकार वीर नोट करन मेरे नाल जाबता बना के रखन, ता जो असी खिडारी पंजाब दे दुनिया दे विच जे केसाधारी साडा सिख सरदार जाणिया जांदा है, और खिडारी भी जाने जान भावें कोई खेड है, पंजाब का जम्मिया किसी तो घट नहीं है। फिर मैं थोनों कबड्डी वालू जोड़ता हाँ, इन्ना कुछ कहता होया तो डॉक्टर दर्शनवड़ी साढ़े को, प्रिंसीपल गुरविंदर सिंह भुल्लर साहब वालों, जे कि साढ़े को शब्दों के हेर फेर हो जाती है, लगा मात्रा घट जा, किसी का नौ बद घट लिया गया जो हो, असी माफी चाहते हाँ। उपरला पैनल लो माइक फिर पहुँचा भुपिंदर पिंदा जी के हवाले मठडिया वाले। हाँ जी, अपने पैर कर लिया तीन, रैफरी सारा को रेडी आ, मारो बिसल भाजी। ये साढ़े वीर तरन तारण तो मैं मेरे वीर मैं अगे भी दसिया उत्थे पईआं आ, क्योंकि उन्होंने आवाज घट सुनदी आ, जाके लाया करो मेरे वीर सामने स्प्रे, तो दूसरी चकनाई वाली चीज ना को लायो। सारे जने हुण भी दस रहे हैं भाई, हौली हौली सुखबीर सिंह गड्डियां हुण चेंज करने पैने इन्हां नूं बैटरियां, क्योंकि गां हुण उन्हां बैटरियां दे नाल गड्डी नहीं चलनी, छोटियां बैटरियां जिहड़ी गड्डी च सही बैटरी पैंदी आ उही पाउणी पाउणी आ, क्योंकि तारां लूह हो जाणगियां। क्यों बड़ी साहब जी, बिल्कुल सही गल है सर, ते मैं इलैक्ट्रॉनिक मीडिया दा ऋणी आ जिन्होंने पंजाबियों की प्यारी हरमन खेड है, महबूब खेड है तुहाडी पंजाबियों की, और तुसी कोने कोने च पहुंचा रहे हो जिथे पंजाबी भावे रात है कितने दिन है अपना काम छड़ के अगे अगे बैठ के टीवी सैटां ते देख रहे हैं। मेरे भैन भाई बजुर्ग और मेरे छोटे बच्चे और बच्चियां
और इस खेड नाल जुड़ने लई अपने बच्चों प्रेरित करते हैं देश विदेश की धरती के उत्ते। और ये तुहाडा डॉक्टर दर्शन बड़ी उन्होंने सत श्री अकाल बुलाउंदा होया आखदा लो तुहानू पहला सैमीफाइनल दिखाने कबड्डी का। बेनती करदा जगतार सिंह रेडर मेरा वीर भेजी इधर जेडे रेडर आ अपने रोपड़ फतेहगढ़ साहब मोहाली दे रेडर बनी लै अपने रेडर मेरा भीर इधर तो इधरले रेडर भी सुखबीर सुखबीर अपने आ जाओ बेले रेडर आ जाओ इधर जे खिलाड़ी बड़ी साहब जी आप कढ़ने बेस्ट वो सैमी फाइनल मैच खेडे होने चाहिए। हेलो धन्यवाद करते हैं बड़ी साहब जी दिल्ली प्रबंधक कमेटी तो क्योंकि साढ़े को जूके भी जा गया राणा साहब हुणी दिल्ली श्रोमणी प्रबंधक कमेटी गुरु घर की साढ़े को पहुंची है तुसी नाम देख के दस दो सारे बड़ी साहब जी। ठीक है सर ठीक है जी। सरदार मनजीत सिंह जी जीके प्रधान दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी साढ़े विचकार पहुंचे सोनियाल सो श्री अकाल थैंक यू क्योंकि बहुत बहुत धन्यवाद आ क्या बात है साढ़े को जीके साहब जी क्योंकि बड़ी साहब जी हुण दिल्ली पंजाब तो दूर नहीं है ये सारी जी अपने मैंबर आ जूके दे विच साढ़े को ग्रेव जंट विखे जाके आए आ बड़ा प्यार दिता इन्होंने तो जो भी मान सम्मान इन्हों का होया सी इंग्लैंड कबड्डी फैडरेशन वालों सारिया क्लबों वालों इन्हों का किया गया तो मैच भी शुरू होने लगा एक बार फिर दिल्ली प्रबंध श्रोमणी कमेटी का असी बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं श्री आनंदपुर स्पोर्ट्स क्लब जी जूके माण महसूस करा कि हीरे ने ये और ये सीरा नहीं हीरा है और एक दिन कुद्दा तो पूरी टीम का पूरा जिक्र करांगा 15-16 जिले दीआं टीमां भिड़ियां पलवान इंडिया दे भिड़े और वो फाइनल च आ गए ने तुहाडे सनमुख असी श्रोमणी कमेटी की टीम भी सी और चंगा चाहूंगा दिल्ली की श्रोमणी कमेटी भी बनावे टीम और उधर पहला सैमीफाइनल कबड्डी का शुरू होने लग्या दो जिलों के दरम्यान और उस तो बाद दूजा सैमीफाइनल फिर कुश्ती का फाइनल दिखावे जिक्र करो पिंदा जी केड़िया केड़िया टीमां ने जीके साहब नूं दसो माड़ा जा दसो बोल के पिंदा जी। हेलो टीमां केड़िया केड़िया ने रोपड़ ते फरीदकोट पहला सैमीफाइनल कबड्डी का रोपड़ ते फरीदकोट दीआं टीमां दे विचकार शुरू होने लग्या है। हाँ जी भुल्लर साहब जी एक बेनती इन्हों करनी खिडारियों नूं मैं पहला भी बेनती की थी जेदे कोई भी चकनाई वाली चीज लगी हो खिडारी बाहर बहना पैना। दूसरी गल आ खिडारी मेरे वीर मेरे गल सुन लैन सुखबीर सैमीफाइनल का मुकाबला जगतार सैमीफाइनल का मुकाबला आ जेड़े खिडारियों के वो जफ्फे लाउणगे जां रेडा पाउणगे ओही खिडारी फाइनल के विचों कढ़े जाने बेस्ट जे कोई खिलाड़ी कपड़े पा के बैठा उन्होंने फाइनल के नहीं कढ़िया जाऊगा। ठीक है जी फाइनल के कढ़िया जाऊगा बेस्ट जेड़ा खिलाड़ी सैमीफाइनल के कबड्डियां पाऊगा जां जफ्फे लाऊगा अंक जिहड़े कहने फाइनल के कहने पर उन्होंने खेडना पैना सैमीफाइनल का मैच तो मैं बेनती करूंगा साड़ी कहने अपने मक्खन उन्होंने भी मार ला भी हाक थोड़े फैसला लेना एक बड़ी साहब जी दो गड्डियां गेट च खड़िया ने नाका बनाई खड़िया ने उन्होंने परे करो 42-93 ये हैगी है स्विफ्ट है एक हैगी है अल्टो नंबर है वह 6108 ये गड्डिया परे कर लो मेरी बेनती है तुहानू ये और एक पासे फरीदकोट है तो दूसरी साइड से रोपड़ है तो एक पासे रोपड़ की टीम तीन जिलों की मोहाली रोपड़ तो फतेहगढ़ साहब की सांझी टीम है और जो समिंटी आ टी शर्टा के निकर है और दूसरी साइड से जामनी जो टी शर्टा वाले ने फरीदकोटिए ने और सुखबीर सरामा सेवक सरामा तुम खेडते तकोगे आ दूसरे पासे चोटी के खिलाड़ी ने और मेरे दोस्तों और लो थोड़ी जी गलबात तो बाद थोड़ा दूसरा भी जोड़ा सैमीफाइनल है वो नज़र करांगे एक पासे होगा हुशियारपुर दूजे पासे होगा तरन तारण जिथे का गुरु घर का सब तो बड़ा सरोवर है और तरन तारण से
ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਦਾ ਦੂਜਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ, ਪਹਿਲਾਂ ਰੋਪੜ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕੰਬਾਈਨ ਟੀਮ ਹੈ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸੰਗਤ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਹੋਣਗੇ ਜੀ ਕੇ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਕਿ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਔਰ ਮੋਹਰੀ ਕਤਾਰ ਦੇ ਅਗਲੇ ਆਗੂ ਨੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਉਹ ਮਾਈਕ ਤੇ ਆਉਣ ਤਾਂ ਜੋ ਆਪਦੀਆਂ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਚੋਂ ਸੰਗਤ ਦਾ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਤੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨ। ਅਨੰਦਪੁਰ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਤੇ ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਭਰਦੇ ਹੋਏ ਔਰ ਇਸ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਵਿਰਾਸਤ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਹੋਏ, ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਹੋਏ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਦੋਂ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ UK ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ 'ਚੋਂ ਆਏ ਖਿਡਾਰੀ ਔਰ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ SGPC ਦੀ ਟੀਮ ਵੀ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈ, ਮਾਣਕ ਸਾਹਿਬ, ਸੀਰਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀ ਔਰ ਦਿੱਲੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਦੇਖ ਕੇ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦਿੱਲੀ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣੇ ਪਿੱਛੇ ਫਤਿਹ ਦਿਵਸ ਮਨਾਇਆ ਸੀ ਲਾਲ ਕਿਲ੍ਹੇ 'ਤੇ, ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਫਤਿਹ ਦਿਵਸ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਬੱਡੀ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਲਾਲ ਕਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਸਾਰੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਪਲੇਅਰਾਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਚਾਂ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਵਿਰਾਸਤ ਨੂੰ, ਆਪਣੀ ਖੇਡ ਨੂੰ ਜਿੰਦਾ ਰੱਖਿਆ ਔਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ 'ਚ ਜੋਸ਼ ਭਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਉਹ ਵੀ ਤਕੜੇ ਹੋ ਕੇ, ਖੁਰਾਕਾਂ ਖਾ ਕੇ, ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਔਰ ਦਿੱਲੀ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣੇ SGPC ਦੇ ਸਕੱਤਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਦਿੱਲੀ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਕਬੱਡੀ ਦੀ ਟੀਮ ਤਿਆਰ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਖਾਲਸੇ ਹੋਣਗੇ, ਗੁਰਸਿੱਖ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਬੱਡੀ ਦੀ ਟੀਮ ਅਸੀਂ ਵੀ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਉਤਾਰਾਂਗੇ। ਲਓ ਇਸ ਪਹਿਲੇ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ ਔਰ ਪਹਿਲੀ ਕਬੱਡੀ ਜਿੱਥੇ ਇੰਦਰਜੀਤ ਬੰਨੀ ਨੇ ਪਾ ਕੇ ਪਹਿਲਾ 1.5 ਪੁਆਇੰਟ ਰੋਪੜ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੁੜੀ ਹੈ। ਲਓ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਫਰੀਦਕੋਟ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਇਹ ਹੈ ਨੌਜਵਾਨ ਸਤਨਾਮ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਅੰਕ ਦਾ ਵਾਧਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਤਕੜਾ ਮੈਚ ਹੋਣਾ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਟੀਮਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਉੱਚ ਕੋਟੀ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਪੂਰੀ ਸਿਰੇ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਨੇ। ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਖਿਡਾਰੀ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਵੱਡੇ ਰਿਕਾਰਡ ਜਿਹੜੇ ਦਰਜ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਦੇ। ਲਓ ਵੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਧਨਾਸ ਪਿੰਡ ਦਾ ਸਮੇਂ ਕੁਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਰਿੰਕੂ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਧਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸ਼ਰਨਾ ਡੱਗੋ ਰਵਾਣੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਲਓ ਤਾੜੀਆਂ ਮਾਰ ਦਿਓ, ਕੁਲਵੀਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤਕੜਾ ਜਿਹੜਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤਾੜੀਆਂ ਮਾਰ ਦਿਓ ਇਸ ਖਿਡਾਰੀ ਦੇ ਨਾਤੇ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰਿਓ, ਇਹ ਹੈ ਚੌਥੇ ਵਿਸ਼ਵ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ 'ਚ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਟੀਮ ਦੀ ਕਪਤਾਨੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸਰਾਵਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਸੁਖਵੀਰ, ਜਿਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਪਾ ਕੇ ਕਬੱਡੀ ਇਹ ਅੰਕ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਲਓ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਹਾਂ। ਉਧਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸੈਂਪਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਹੈਪੀ, ਇਹ ਹੈ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਸੈਂਪਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨਗਰ, ਜਿਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਹੁਣ ਧਾਵਾ ਬੋਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਉਧਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਝੰਮਾ ਢੁੱਡੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਗੁੱਟ ਫੜ ਕੇ ਰੋਕਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਸੈਂਪਲੀ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲਾ ਹੈਪੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤਕੜੇ ਪੁਆਇੰਟ ਦਾ ਵਾਧਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਲਓ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖਦੇ ਵੀ ਟੇਕ ਧਰਤੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਸਮੇਤ ਧਰਮਿੰਦਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਡੱਗੋ ਰਮਾਣੇ ਪਿੰਡ ਦਾ, ਡੱਗੋ ਰਮਾਣੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਚਾਰ ਖਿਡਾਰੀ ਅੱਜ ਖੇਡ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਫਰੀਦਕੋਟ ਦੀ ਟੀਮ 'ਚ, ਦੋ ਬਤੌਰ ਸਟੋਪਰ, ਦੋ ਬਤੌਰ ਰੇਡਰ। ਇੱਧਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਧਨੌਰੀ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮਨੀ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੁਕਣ ਦਾ ਪੂਰਾ ਯਤਨ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ, ਲਓ ਬਚਦੇ ਹੋਏ ਧਾਓ ਤੱਫੇ, ਮੁਕਾਬਲਾ ਡੀ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ, ਲਓ ਤਾੜੀਓ ਮਾਰ ਦਿਓ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰਿਓ, ਇਹ ਹੈ ਰੋਪੜੀਆ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਜਾਫੀ
ਧਨੌਰੀ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮਨੀ ਜਿਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਜੱਫਾ ਲਾ ਕੇ ਬੜੇ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਅੰਕ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਸੁਖਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜਣਗੇ। ਇੱਧਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬੁੱਗਾ ਮਨਾਣਾ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਪਿੰਡ ਹੈ। ਉੱਧਰ ਸਰਾਵਾਂ ਵਾਲਾ ਸੇਵਕ ਸੁਖਵੀਰ ਦਾ ਵੀਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਪੁਆਇੰਟ ਬੁੱਗੇ ਨੌਜਵਾਨ ਦੇਸੀ ਹੈ। ਉੱਧਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਦੋ ਇੱਕ ਗੱਡੀ ਜਿਹੜੀ DL2 ਸੀ, AL 4293 ਸਵਿਫਟ ਡਿਜ਼ਾਇਰ ਜਿਸਰੀ ਵੀਰ ਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਗਲਤ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਖੜੀ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਰਸਤਾ ਬਲੌਕ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। DL ZC AL 4293 ਸਵਿਫਟ ਡਿਜ਼ਾਇਰ ਜਿਸਰੀ ਵੀਰ ਦੀ ਹੈ, ਮੂਵ ਕਰ ਲਿਓ। ਇੱਧਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬਿੱਲਾ ਸੂਰਾ ਘੂਰੀ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਉੱਧਰ ਰੁਪਿੰਦਰ ਪੋਪਾ ਲੋ ਬਿੱਲਾ ਸੂਰਾ ਘੂਰੀ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਬੜੇ ਤਕੜੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਬੜੀ ਸਾਹਿਬ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬੰਦ ਕਰ ਲਿਓ। ਹਾਂਜੀ, ਆਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪਿਓ ਮਿਲ ਜੇ ਕਲਗੀ ਧਰ ਵਰਗਾ, ਮਾਂ ਮਿਲ ਜੇ ਮਾਂ ਗੁਜਰੀ ਵਰਗੀ, ਆਖਦੇ ਨੇ ਉਹਨੇ ਹੋਰ ਕੀ ਲੈਣਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜੇ ਥਾਂ ਮਿਲ ਜੇ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਰਗੀ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ, ਦੱਸੀਗਾ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕੌਣ ਹੱਥ ਜੋੜੀਆਂ ਕਰਦਾ। ਲਓ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਮੇਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਲਓ ਵੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਬੰਨੀ ਨੇ ਬੜੇ ਤਕੜੇ ਪੁਆਇੰਟ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਤਕੜਾ ਮੈਚ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤਕੜਾ ਮੈਚ ਹੋਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਰੀਦਕੋਟ ਦੀ ਟੀਮ ਵੀ ਪੂਰੀ ਸੁਪਰ ਸਟਾਰ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈਸ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਰੋਪੜੀ ਵੀ ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਗੱਲੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ। ਉੱਧਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਨਾਮ ਡੱਗਰ ਰਮਾਣੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਤੇ ਪੰਮੇ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ, ਅਤੇ ਸ਼ਾਮਾ ਚਿੱਟੀ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਵੀ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਸਤਨਾਮ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ। ਇੱਧਰ ਧਨਾਸ ਪਿੰਡ ਦਾ ਰਿੰਕੂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹੀਆ ਨੌਜਵਾਨ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕੱਸ ਲੰਗੋਟੇ ਪਾ ਕੇ ਨਿਕਰਾਂ ਸਰੀਰ ਰੱਖੇ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਕੇ। ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਮਿੰਟ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਹੀ ਲੈਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, GK ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ੀਰੇ GK ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਜੋ ਵੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਆ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਖੁਦ ਇੱਧਰ ਆ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਮਾਣ ਸਨਮਾਨ GK ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗਏ ਆ ਇੰਗਲੈਂਡ ਕਬੱਡੀ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ, ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਵੀ ਮਾਣ ਸਨਮਾਨ ਹੋਇਆ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ, ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਆ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਜਿਹੜੇ ਆ ਜਾਓ, ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਮਾਣ ਸਨਮਾਨ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਹੋਣਾ ਦਾ। ਸਮਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ KP, ਹਾਂਜੀ ਆਓ ਜੀ, ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਤਕੜਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਆ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਬੜੀ ਦੇਣ ਆ ਇਸ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸ਼੍ਰੀ ਸਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਸਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪੱਪੂ, ਸਰਦਾਰ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਓ ਜੀ, ਅੰਕਲ ਜੀ ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ, GK ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਬਾਕੀ ਮਾਣ ਸਨਮਾਨ ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਗਲੈਂਡ ਗਿਆ ਦਾ ਬਾਅਦ ਚੜ ਕੇ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਗਿਆ ਸਾਡੇ। ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਔਲਖ, ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਔਲਖ ਆਓ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਜੀ, ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਔਲਖ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੜਾ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਵੀਰਾਂ ਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਵੱਧ ਚੜ ਕੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦੇ GK ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨਾਲ ਸਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਆ। GK ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਹੋਰ ਜੇ ਕੋਈ ਸੱਜਣ ਆਪਣਾ ਮਿੱਤਰ ਆਇਆ ਉਹਦਾ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਰਿਹਾ, ਤਕੜਾ ਜਿਹੜਾ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਸਮੇਂ
बन्नी जिहड़ा अपनी टीम दे से जुड़दा होया उधर जी के साहब जो कि उचेचे तौर पर हर साल इंग्लैंड दे विच पुजदे ने और अज मान देने लई पुजे ने इंग्लैंड की समुची फैडरेशन नूं और समुची श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी सिर ते हाथ रखोगे हुण पंजाब दिल्ली तो दूर नहीं होगा। थैंक यू। अगले कप ते दिल्ली की टीम भी खेडूगी, मार दो ताड़ियां हुण तो ही देखदे आ किनू भेजना दिल्ली कोच बना के। आओ जी सुरजीत जी, बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर दर्शन बड़ी जी। उधर जी के साहब जो कि उचेचे तौर तो अज के इस कबड्डी कप के विशेष मैन बन के पुजे ने और जिन्हों का असी फिर तो समुची आनंदपुर साहब स्पोर्ट्स क्लब यूके श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी के वालों बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जिन्होंने अपने रुझेवें भरे समय के समा कढ़ के बहुत बड़ा माण दिता है। उधर धन्यवाद जिन्हें भी साढ़े वीर इंटरनैट के जरिए इंग्लैंड अमेरिका ते होर जिहड़े कंट्रियां दे विच बैठे इन्हां मैचां दा आनंद माणदे ने, भावें गल कबड्डी 24.com दी होवे, भावें गल कबड्डी 365.com दी होवे, इन्हां वीरां दा बहुत बहुत धन्नवाद जिहड़े साढ़े वीर कबड्डी दे लई बहुत वड्डा योगदान पा रहे ने। इधर कहिंदे वी धनास पिंड दा समीर रिंकू पंजाब दे नेकां कबड्डी कपां दा बेस्ट धावी मैदान दे विच कबड्डी पा रहे है। उधर कहिंदे वी सरावां पिंड दा सेवक बड खाने के ना प्रसिद्ध है सुखवीर का छोटा वीर नहीं रोक सके इस नौजवान लो सरावां की धरती का सुखवीर 6 फुट उत्ते कद है, गज गज लंबिया बाहां ने। उधर कहिंदे भी मैदान रुपिंदर सिंह पोपा मौली बैदवान पिंड का सरदार हरनेक सिंह का बेटा जिहड़ा इस समय नहीं रोक सके इस नौजवान को। इधर सुखवीर की उंगल खड़ी है, उधर सैंपली साहब की धरती का हैप्पी जिस नौजवान ने धावा बोलिया हुई है। उधर कहिंदे भी शरना सेवक आर नाल ही मैदान दे विच वेखनी वै समय चम्मा ढुड्डी पिंड दा नौजवान जिसनू टच करके हैप्पी ने अगले खूबसूरत अंकड़े दा वादा कर दिता है। इधर कहिंदे भी बिल्ला ना इस नौजवान दा सूरा घूरी दी धरती गोरा नशो रंग है, समुद्र जा कद है ते हल्के हल्के जे पब जिहड़े विरोधियों दे वल नू वध रहे ने। लो टंग निकरता मोटियां पट्टां दे दर्शन दे द्वारे करवाए ने। उधर धनौरी पिंड दा मनी जिस नौजवान ने ट्राई की हुई है मैं भरिया हुआ करावा मुकाबला डी के दरम्यान ने, पर वेखो सामने बिले ने अगले शानदार अंक का वाधा अपनी टीम दे कर दिता है। इधर कहिंदे भी सरदार सुखदेव सिंह दा होण और सपुत्र मनाणे पिंड दा बोगा जो सीएम दे विच 4 मोटरसाइकलों का जेतू खिडारी है जिस नौजवान ने धावा बोलिया होया। उधर शरना डगोर माणे पिंड दा जिस नौजवान नूं टच करके भुगे ने अगले खूबसूरत अंकड़े का वाधा अपनी टीम दे कर दिता है। लो सतनाम डगो रगाने पिड़दा डाले ते बन्नी हुई तिबितड़ी सोहनी फब रही है और नौजवान की तोर कहिंदे भी बड़ी सोहनी है, चाल बड़ी सोहनी है, कबड्डी की खेड बड़ी सोहनी है, हल्का जहा झुकया होया। उधर शेरू नौजवान धनौरी पिड़दा जो कहिंदे भी ईर्थ बलुच की टीम दे लई इस साल मनी धनौरी दे नाल सुरेंद्र माणक उन्हां दी टीम दे लई जैले की टीम दे लई विदेशां दे विच गल करेगा, इंग्लैंड के खेड मैदानों के गल करेगा। पर इधर इंदरजीत सिंह बन्नी समाणे पिंड का नौजवान ने जिस नौजवान ने हुर धावा बोलिया हुआ है कि कस लंगोटे पा के निकरा शरीर रखे ने शिंगार के मथा टेक धरती मां नूं वड़ के ग्राउंडी गभरू पट ते थापी मार के वेख लो आके टक्कर शेरां दी किदां पैंदी है, पता लग जू शौकिया अज आनंदपुर साहब की धरती केड़ी टीम जितती केड़ी टहिंदी है। उधर वेखो पैगी पुठी बावी वाह ला बल्ले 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 कबड्डी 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 ताड़िया मार दो संजू माज भरी है। उधर सरावां पिंड दा सुखवीर उंगल खड़ी करके इशारा कर चुकिया भी पॉइंट मेरा है, पॉइंट मेरी टीम दे हिस्से जा जुड़ी है। इधर कहिंदे भी कुलवीर सिंह रिंकू मैदान दे विच असमे कबड्डी पाउण दे लई फिर वधिया होई है कि बजदा ढोल गूंजदा कन्नी झंडी लाल रंग दी बन्नी वेखदे आ झंडी कौन लैके जांदा है, अज कौन लैके जांदा झंडी। उधर रिंकू दी कबड्डी ते डगो रमाणे पिंड दे शरने ने गुट फड़ के कैंची मारी हुई है, मुकाबला सख्त बनिया होया है, खिचे नौजवाना ला जोर ला बल्ले बल्ले नहीं रीसा, मुकाबला डी दे दरम्यान है और जोरदार ताड़ियां दे विच असमे डगो रमाणे दी धरती दा शरना
अगले खूबसूरत अंकड़े का वाधा अपनी टीम दे कर चुकी है। एक एक कबड्डी बड़ी जानदार बड़ी शानदार मैदान खेडी जा रही है। इधर कहते भी बिल्ला सूरा घूरी का मैदान फिर कबड्डी पा रही है। उधर माजप्रिया संजू पम्मा सुहाने पिड़ता रुपिंदर पोपा पर वेखो सामने पम्मा सुहाने पिड़ता कोशिश की पर बिल्ली ने अगले तकड़े पैण का वादा अपनी टीम दी कर दिता है कि बसा ट्रकों से चढ़ के मैच वेखण लोकी कैसा चढ़िया कबड्डी का सुरूर लोगो अड्डिया चुक चुक शौकिया लोकी तकते ने होगी खेड कबड्डी की बड़ी मशहूर लोगो होगी खेड कबड्डी की बड़ी मशहूर यार कबड्डी की खेड न बड़ा मशहूर कर दिता है। आनंदपुर साहब स्पोर्ट्स क्लब यूके वाले ने जेडे हर साल लगातार 11वें साल पुजा होया है होला महला सर्कल चैंपियनशिप जिसका तुम आनंद मान रहे हो और जिथे बधाई के पात्र ने सतनाम सिंह जी सत्ता मठडे पिंड वाले जो कि प्रधान ने साड़ी इंग्लैंड फैडरेशन के सैकटरी सुरेंद्र सिंह जी माणक वर्गे उधर पिंदे मठडे वर्गे शीरा अमरीक घोदे वर्गे भजी खीरा वाली आ एक कबड्डी दे आपो अपने समय के महारथी जेडे कबड्डी के लिए बहुत बड़ा योगदान पा रहे हैं सारियां दा धन्नवाद है। कबड्डी नू नशा मुक्त करन दे लई इंग्लैंड फैडरेशन का बहुत बड़ा कदम है बहुत बहुत धन्नवाद है। इधर मनाणे पिंड दे बुग्गे की कबड्डी पई हुई है ते चार मावां दे बली पुत्तां दे विच सरावां पिंड दा सेवक लो सेवक ते बुग्गा सेवक ते बुग्गा मुकाबला डी दे दरम्यान बाल नौजवाना खिच लाजोर लाजोर कबड्डी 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 हो गई मित्रों जोरदार ताड़ियों दे विच असमे फरीदकोटिया सेवक सरावां वाले सुखवीर दा वीर अगले पॉइंट दा वाधा अपनी टीम दे लई कर चुकी है। इधर कहिंदे वी सुखवीर सरावां पिंड दा हिंदुस्तान एक्सप्रेस के नाम प्रसिद्धि मिली इस नौजवान को जिस नौजवान ने धावा बोलिया होया उधर सुहाने बिड़दा पम्मा ताड़िया मार दे दर्शक वीरो कबड्डी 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 होई पई मित्रों जोरदार ताड़ियों के समय यह सुहाने बिड़दा पम्मा सारंगपुर के कबड्डी कप से जोरदार ताड़ियों के समय ताड़िया मार दो सुखवीर भारतीय तकड़े पैण का वाधा अपनी टीम दे कर चुके हैं। तकड़ा मैच है दर्शक वीर जिम्मे पहले मैच शुरू होने तो पहले गल की मैच बड़ा तकड़ा होना है बाकी टक्कर बड़ी तकड़ी है कि टक्कर पै गई शेरां दी लोकी तक दे खेड मैदान दे लागे खड़ के थम वर्गियां छातियां ने खड़ के बिच पाड़े दे अड़के उधर बन्नी दी कबड्डी हुई है पई हुई है ते डगो रमाणे की धरती का शरना रोकण का पूरा यत्न करता होया ताड़िया मार दो इधले पासे समाणे बिड़ दा बन्नी अगले खूबसूरत अंकड़े का वाधा अपनी टीम दे कर चुकी है क्योंकि जेड़ी टीम ने जितना है उन्हें फाइनल दे विच पुजना है। जेड़ी जितगी समझ लो ढाई लख तां वटते ही पिया है। लो अगली कबड्डी वेखो बिल्ला सूरा घूरी पिंड का नौजवान ने गोरे निशो रंग का मालिक मैदान दे विच पा के कबड्डी अगले खूबसूरत अंकड़े का वाधा कर चुके हैं। बहुत ही जानदार ते शानदार मैच खेड़े जा रहा है। लो एक गल कर लवा मैच का जिहड़ा अद्धा समा हो चुका है अद्धे समय तक दे स्कोर जिहड़े मेरे तक पुजदे कर दिओ माइक ओवर टू स्टेज। हाँ ए सवा तीन तो उपर का समा ते खालसा सीनियर सैकेंडरी स्कूल का मैदान और जिथे 11वां ए मेला चल रहा है ते उच्चे नीवे थैमड़े रुखा बाज ग्रां और कदे कदे उच्चे मकान सामने पहाड़ जिमें धरती दी शरीर ते फोड़े निकले होन और मेरे मित्रों नैना देवी नूं जांदा रस्ता और लखां दी तादाद दे विच जुड़े खेड प्रेमी और रुमक दी पाउण लहराउंदे झंडे और कोई नतमस्तक करके मुड़ जा रहा है कोई आ रहा है कोई हुण जावेगा और मेरे मित्रों तुहाडा है डॉक्टर दर्शन बड़ी मेरे को शब्द नहीं किहड़े शब्दां नाल तुहाडा धन्नवाद करा तुसी मेले की असली धड़कण हो एक एक जफ्फे दे उत्ते तुसी ताड़ियां मार दो माइक ओवर टू फिर मेरे मित्रां दे वाले। इस मुकाबले दे विच अधे समय तक रोपड़ की टीम के पॉइंट ने 16.5 फरीदकोट की टीम के पॉइंट ने 18। जेकर मैच का नजारा आ रहा है एक बार ताड़िया मार के दस दियो
बहुत बहुत धन्यवाद समुची सात संगत का जेडे खिडारियों के लिए बहुत बड़ा मान से बहुत बड़ा सत्कार जोड़ा इन्होंने मैदानों के दे रहे हैं। बहुत ही तकड़ा जोड़ा पहला हाफ खेडिया गया है ना, दूसरा हाफ भी बहुत ही तकड़ा तकड़ मिलना है। इधर सतनाम डगो रमाने पिंड का नौजवान ने मटकनी जी चाल असमें कबड्डी पा रही है। उधर रोपड़ी कहते भी चार नौजवान ने इन्हों चार गबरों के हूँ वेखने भी कान मां का बली पुत लो रुपिंदर सिंह पोप असमें जिस नौजवान को टच करके सतनाम ने अगले खूबसूरत अंकड़े का वाधा अपनी टीम दी कर दिता है। इधर सैंपली साहब की धरती का हैपी पिठ के पिछले पासे उड़ता हुआ बाज कणवाया हुआ है। उधर शरना कहते भी डगो रमाणा पिंड है, दोनों ही बड़े प्रसिद्ध ने आप अपने खेतरों के बजती हुई धार पफे और वेखो सामने हैपी अगले शानदार अंक का वाधा अपनी टीम दी कर चुकी है। असं एक बार फिर तो जिथे साडे सारे वीर जेडे विदेशों के बैठे आनंदपुर साहब स्पोर्ट्स क्लब यूके बहुत सारिया मुबारक भेज रहे ने, सारियों का बहुत बहुत धन्यवाद है क्योंकि बहुत बड़ा उपराला है और दुनिया के सर्वोत्तम जेडे खिडारी अज इस मैदान खेड रहे हैं। उधर कहते भी बिले ने कबड्डी पाई हुई है तो हूँ चार मावं के बली पुतों के वेखो इस समय रुपिंदर पोपे की कोशिश है। मुकाबला बार्डर वाली लाइन पर है, बचते हुए धार तफे लगी हुई स्पीड वेखो इस समय बिला अगले शानदार अंक का वाधा अपनी टीम दी कर चुकी है। कि नशिया च रुल चली यारो जवानी पंजाब की, तकड़े शरीर खुलियां खुराक कदे निशानी सी पंजाब की, कदे निशानी सी पंजाब की, अज पंजाब दे योधे पिड़ रहे ने। ए उठ खड़ो, ए अमरीक हुद्दा जिहड़ा थोड़ियां मिन्नतां करदा, उठ खड़ो, उठो इत्थों बाहर चलो यार, तुसीं समझदे नहीं हैगे गल नूं, प्यार नाल जदों समझाउंदे आ तुसीं समझदे नहीं हैगे, उठो बाहरले पासे जाओ यार, थोड़ियां मिन्नतां करदे ने इन्ना कुछ करके भी हो तुसीं फिर अंदर जा वड़दे हो, डिसिप्लिन कोई चीज हुंदी है। और मेरी बेनती है अगलियां टीमां खेडण लई तरन तारन वर्सिज होशियारपुर नेड़े ग्राउंड दे चलिया जाण वार्म अप होवो वी। तरन तारन वर्स होशियारपुर दीआं टीमां जिहड़ियां ओ सैकंड सैमी फाइनल दे लई मैदान दे बाहरले पासे पुज्जणगीआं। इधर मनाणे पिंड दा बोगा अगले शानदार अंक दा वाधा अपनी टीम दे लई कर चुकी है। उधर सरदार दलवेग सिंह जी सकत्तर साहब जिन्हां दे बहुत वड्डे योगदान ने उन्हां दा भी धन्नवाद करदे आ, धन्नवाद दी असीं समुची साडी यूके कबड्डी फैडरेशन जिन्हां दे बहुत वड्डे उपराले दे सदका 11वां अज होला महला सर्कल कबड्डी चैंपियनशिप अते कुश्तियां लाओ ताड़ियां मार दिओ। धनौरी पिंड दा मनी एक जानदार जाफी है जिस नौजवान ने जफा ला के मैच बराबरी ते आके खलो गया, मैच जिवें कहिंदे वी बिल्कुल बराबर हो चुकी है। लविंदर इंद्रजीत सिंह मनी स्वर्गवासी भविंदर सिंह दा बेटा मैदान दे विच हल्का जिहा झुकिया होया है और चार गबरू सामने ने। उधर शरना डगोर माणी पिंड दा कोशिश कर रही है, लो उखड़दे हुए पैरों दे विच इस समय बनी ने अगले शानदार अंक दा वाधा अपनी टीम दे लई कर दित्ता है। इधर सूरा घूरी पिंड दा बिल्ला समुद्र कद है पर खेड बड़ी प्यारी है, यह नौजवान बिल्ला जिस नौजवान ने फिर धावा बोलिया हुई है। गोरा निशोर रंग है, उडू उडू करती जवानी लोहड़ियों का जोश से खरोश ठाठा मार रही है। उधर सोहाने पिंड का पम्मा धनौरी पिंड का मनी जिस नौजवान ने बध के ट्राई की है। इधर बिल्ला नचदा टपदा भंगड़े पाता हुआ एक होर शानदार अंक का वाधा कर चुकी है। कि वर्ल्ड कबड्डी कप से जुड़ गई भीड़ पंजाबियों की, सिर सजियां दस्तारा अशके टौर पंजाबियों की, हल्ला शेरी नाल बनाउंदे माण पंजाबियों का राजे खेले पैंदा शोर, अज गीतां ताड़ियां दा कि राजे खेले पैंदा शोर, अज गीतां ताड़ियां दा, ताड़ियां दे शोर दे विच कबड्डी दा बहुत ही तकड़ा मैच पहला सैमीफाइनल खेडिया जा रहा है। 5 लख पहला नाम, दूजा नाम 2.5 लख, तीजा नाम 1.5 लख, चौथा नाम जिहड़ा 1 लख रुपया, बहुत बड़े मान सम्मान ने। पर इधर कहते भी सरावा पिंड का सुखवीर उंगल खड़ी करके इशारा करता होया कि पॉइंट मेरा है, पॉइंट मेरी टीम के हिस्से जा जुड़ी है। कुलवीर सिंह रिंकू यूटी के अंडर पिंड है चंडीगढ़ के 22 पिंडों धनास पिंड का रिंकू जिस नौजवान ने धावा बोलिया होया है। उधर चम्मा कहते भी ढोडी पिंड का नौजवान ने नहीं रोक सकया इस नौजवान को, यह पॉइंट भी रिंकू नौजवान ने अपनी टीम के लिए जोड़ दिता है। कि बजदा ढोल फरक दे डौले, भिड़ते पट खून भी खोले,
कि चोटी दीआं टीमां दे अज बोले होणगे नहीं, बिच मैदाने खिडारियों दे अज भेड़ होणगे नहीं, अज वाकई भेड़ हो रहे ने पंजाब दी जवानी दे, पंजाब दे जोधियां दे। उधर सतनाम दी कबड्डी ते हुण वेखदे वी कौन नौजवान ने लसकोहाणे पिंड दा पम्मा जिस नौजवान नाल टच करके सतनाम ने अगले खूबसूरत अंकड़े दा वादा अपनी टीम दे लई कर दित्ता है। इधर कहिंदे वी मनाणे पिंड दा बुग्गा मैदान दे विच फिर कबड्डी पा रहा है। उधर डगर माणे वाला शरना जो मत्थे ते हथ मार रहा है, पछतावा कर रहा है और पॉइंट फिर रेडर दे से जा जुड़ी है कि भज्जियां नूं इको जिहा वाहण मित्रो, टकरे निहाणियां नूं हाण मित्रो, राजे खेले वेख लै जवानी नचदी, धुम पै गई अज होले महल्ले दे सर्कल चैंपियनशिप की। बाकी धुम पई हुई है हर साल दुनिया जिहड़ी। उधर खुडाली शेरपिंड दा बिल्ला बड़ा प्रसिद्ध जाफी है, दोनों बिल्लियां दे दरम्यान टक्कर है, मुकाबला सख्त है पर वेखो सामने अत्मे मुकाबला सख्त है। इधर कहिंदे वी मैदान दे विच इशारा कर दिता गया है, यह पॉइंट बिल्ला अपनी टीम दे लई जोड़ चुके है। बिल्ला सूराभुरी पिंड दा अगले पॉइंट दा वादा कर चुकी है। उधर समाणे खुरद पिंड दा बन्नी इस साल इंग्लैंड दे विच बड़ा तकड़ा खेडिया है और कहिंदे वी जूई दे शारजा कबड्डी कप दे विच भी बड़ा तकड़ा खेडिया है और इस साल दुबई दे कहिंदे वी शारजा दे क्रिकेट स्टेडियम दे विच कबड्डी तकड़ नूं मिली और कबड्डी दी पंजाबियों दी इक नमाणी दी खेड जिहड़ी NRI वीरां ने ਉਹ ਕ੍ਰਿਕਟ ਸਟੇਡੀਅਮ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤੀ ਭਾਵੇਂ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਯੂਏਈ ਵਾਲੇ ਆਰਮਰੀਆਂ ਦੀ ਹੋਵੇ। ਹੈਲੋ, ਮੈਂ ਸੰਗਰੂਰ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ ਘੁੱਦਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ, ਰਾਜਵੀਰ ਸੋਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਮੁੱਖ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆ ਕੇ ਮਿਲ ਲੈਣ, ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ ਘੁੱਦਾ ਜੀ ਔਰ ਤੇ ਸੰਗਰੂਰ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਮੈਂਬਰ। ਮੁਕਾਬਲਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਚੱਲਿਆ ਲਓ ਸੁਖਵੀਰ। ਉਧਰ ਮਨੀ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਵੀ ਸਰਾਵਾਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਸੁਖਵੀਰ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਬੜਾ ਨਜ਼ਾਰੇਦਾਰ ਤੇ ਤਕੜਾ ਮੈਚ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਤੱਕਣ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਟੱਕਰ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਤਕੜੀ ਕਬੱਡੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਨੰਦ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਖੜੋ, ਰੈਫਰੀਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣੋ, ਇਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੋ ਕਿ ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਦਾ ਖੇਤਰ ਬਣਾਵੋ, ਕਬੱਡੀ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਖੇਡੋ, ਜੇ ਕਬੱਡੀ ਦੀ ਖੇਡ ਨੂੰ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਖੇਡ ਨੂੰ ਖੇਡ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਪੋਰਟਸ ਸਪਿਰਟ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਜਾਈਏ। ਇੱਧਰ ਸੈਂਪਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਹੈਪੀ, ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਵੀ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਦੋ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਜਿੱਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਖੇਡ ਮੇਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੱਧਰ ਸ਼ਾਮਾ ਚਿੱਟੀ ਪਿੰਡ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਵੀ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਹੈਪੀ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਚੜ੍ਹਦੇ ਨੂੰ ਸਦਾ ਹੀ ਸਲਾਮਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਡੁੱਬਦੇ ਨੂੰ ਪਿੱਠ ਕਰ ਤੁਰਦੇ ਰਾਜੇ ਖੇਲੇ ਇਹੋ ਦਸਤੂਰ ਜਗਦਾ, ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜਦੇ, ਕਿ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜਦੇ, ਚੜ੍ਹਦੇ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਧਰ ਭਾਜੀ ਖੀਰਾਂ ਵਾਲੀਆ, ਹੈਲੋ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜੋ ਜਿਹੜੇ ਪਲੇਅਰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਆ, ਜੇ ਬਾਹਲਾ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਪੰਜ ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਦੋਨੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਦਾ ਕਰੋ, ਆਪੇ ਠੰਡੇ ਹੋ ਜਾ ਕਰਨਗੇ ਛੇਤੀ। ਓਕੇ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਜਿਹੜੀ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਬੜੀ ਸਖਤ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਇਹ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਲਈ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਢਿੱਲ ਮਠ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਕਾ ਹੀ ਆਪਣਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਹਾਂ, ਬੜਾ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਭਾਜੀ ਖੀਰਾਂ ਵਾਲੀ ਦੇ ਦਾ, ਅੱਜ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਸੱਜਣ ਕੌਣ ਹੈ। ਔਰ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਰੈਫਰੀ ਕਾਰਡ ਦਿਖਾਇਆ ਕਰੋ, ਜੇ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਿਯਮਾਂ ਤੇ ਖਿਡਾਓ ਕਬੱਡੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੱਚੀ ਆ ਭਾਜੀ ਹੋਰਾਂ ਦੀ, ਕਿ ਇੱਕ ਲਾਲ ਕਾਰਡ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜੈਲੋ ਕਾਰਡ ਦਿਖਾਓ ਤਾਂ ਜੋ ਦੋ ਮਿੰਟ ਲਈ ਬਾਹਰ ਬਿਠਾਓ ਖਿਡਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਦਾ। ਭਾਜੀ ਖੀਰਿਆਂ ਵਾਲੀ ਆ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੜੇਕਾ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰਸਿੱਧੀ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਆਪਣੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਧੁਰੰਤਰ ਖਿਡਾਰੀ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਰ ਇਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬੰਨੀ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਉਧਰ ਭਿੰਦਾ ਸਾਡਾ ਵੀਰ ਆਨੰਦ ਮਾਣ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਵੀਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਚੈਂਪੀਅਨਸ਼ਿਪ ਹਰ ਸਾਲ ਕਰਵਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਆਸਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਹਰ ਸਾਲ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਖੇਡ ਮੇਲਾ ਖੇਡੀਏ ਤਾਂ ਜੋ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਖੇਡ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਸੱਦੇ ਪੱਤਰ ਦੇਣ। ਪਰ ਵੇਖੋ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ, ਫਿਰ ਇਹ ਆ ਨੌਜਵਾਨ ਬਿੱਲਾ ਸੂਰਾਘੂਰੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਗੱਭਰੂ,
जिस नौजवान ने मैदान धावा बोलिया हुई है कि हिक विच जिन्ना जोर ला देना है बल्दी उत्ते तेल लुको पा देना है उधर सोण इस समय सुहाणे बिर दा कोशिश कर रही है। हैलो मेरे कोल जिवें सिरे बाई ने कहा सी कोई ना इस तरह का बंदा आओ जिन्हें व्यक्तिगत करतब करना है कोई आग्या नहीं है जदों मैनू कमेटी कहेगी मैं तुहाडे तक गल पहुंचा देंगा। सो किसी ने इट्टां चकनियां ने पत्थर तोड़ना यह काम नहीं होना और मेरी यह बेनती है मेरे को उपर ना आओ। उधर वेखने भी रिंकू की पई हुई कबड्डी तो हुण सेवक सरावा पिंड का नौजवान कोशिश कर रहा है लो मुकाबला बार्डर वाली लाइन ते है उधर मुकाबला बार्डर वाली लाइन ते है पर बड़ा तकड़ा जिहड़ा पॉइंट है समय सेवक बड खाणा सरावा पिंड का सुखवीर का वीर अगले शानदार अंकदावा अपनी टीम दिल करता हुआ बड़ी तकड़ी खेड है। इधर ताड़िया मार दो दर्शक वीर ताड़िया मार दो एक बारी यह है सरावा की धरती का सुखवीर जिस नौजवान ने चार विश्व कबड्डी कप हिंदुस्तान की टीम के लिए बड़िया तकड़िया कबड्डिया पाने का माण हासिल किया। उधर कहते भी सुखवीर की कबड्डी से हुण वेखदे भी शेरू धनारी पिंड का नौजवान कोशिश कर रहा है तो मुकाबला सख्त है मुकाबला सख्त है का भी वाह नहीं रिसा ना पॉइंट शेरू दे हिस्से है पॉइंट मैदान रोपड़ की टीम के हिस्से है बड़ा तकड़ा पॉइंट शेरू धनारी पिंड का नौजवान ने कोई गल नहीं जिस नौजवान ने जफा ला कोई गल नहीं कोई गल पॉइंट अपनी टीम दे जोड़ी है। उधर अमरजीत साडा वीर गिदड़ वाहत साडा आप कबड्डी खिलाड़ी पिछे हटो पिछे हटो इधरले पास लोगो पिछे हटी पई हुई है हरजीत रुको सामने पिंड दा रोको रोको नाल धावा बोलिया होया। उधर चार मामां दे बली पुत्तां दे विचों वेखो कोशिश है समय ए चम्मा ढुड्डी पिंड दा नौजवान ने हरजीत रोको एक मिनट प्लीज तकड़ियां कबड्डियां पा रही हरजीत एक मिनट रोको लोगों नूं बाहर करो भाई बाहर करो लोगों नूं की करदे ने सारे अंदर आ गए ने वलंटियर कित्थे ने सारे इधर स्टेज वल नूं आओ जिहड़े अंदर बढ़दे ने उहनूं बाहर करो प्लीज नहीं कबड्डी रोक लवेंगे बाहरले पासे चलो सारे उठ के उठो साडे वलंटियर कित्थे ने भेजो लोगों बाहरले पासे उठो मुंडो उठो उठो नहीं बे कबड्डी नहीं असीं रोक लांगे जे तुसीं इदां करदे हो चलो बाहर चलो जिथों आए हो उत्थे चलो सारे बाहर चलो वह भी तुहाडे वर्गे ने जिहड़े बाहर बैठे ने चलो उठो बाहर बैठो परे हो जाओ सारे उठ के। बहुत ही जबरदस्त नजारा जिहड़ा मैदान दे विच तकण नूं मिलिया होया है लो सैंपली साहब की धरती दे हैपी ने मैदान दे विच धावा बोलिया होया है। उधर कहिंदे वी सरावा पिंड दा सेवक जिस नौजवान ने पट चके होया है लो मुकाबला जोरदार है वाह वी वाह लो ताड़ियां मार दो दर्शक वीरो बहुत ही तगड़ा पॉइंट इस समय हैपी अपनी टीम दे जुट चुके है बहुत ही नजारेदार खेड है खेडण नाल बलंद हौसले विच सरजीत सिंह डिसिपलिन भी जरूरी है इधर लगे ने सीराबाई हो रही सारी टीम लोगों परे हो जाओ यार तुसी अंदर क्यों आने हो जेड़े बाहर बैठे ने वो किधर सानू तो प्यारे ने वो भी छोटे वर्गे ने और वो डिसिपलिन बना के रखते ने बाहर चलो चलो बाहर सारे सुरक्षा कर्मचारी बाहर करो इन्हों पिंदा मठड्डा साहब लो अगली कबड्डी मैदान फिर कहते भी इंद्रजीत सिंह बानी समाणे खुरद पिंड का जिला रोपड़ का कहते भी मरिंडे शहर के लागे बड़ा प्रसिद्ध नगर नचता टपदा भंगड़ा पाँगा अगले खूबसूरत अंक अपनी टीम दिल कर चुकी है बाहर रहो बाहर रहो बाहर रहो बाहर रहो यार फिर अंदर आने तुसी बड़ी साहब बड़ा काम खराब करते ने इधर कहते भी बेला सूरा घूरी पिंड का नौजवान गोरे निशो रंग का मालिक है जिस नौजवान ने धावा बोलिया हुआ है। उधर चार मामा दे बली पुत्तां दे विच हुण वेखदे भी धनारी पिंड दा मनी यह है धनारी पिंड दा मनी जिस नौजवान ने दोनों बाहां कवरेज कीतियां होईयां ने ना कैंची लक ते पई हुई है मुकाबला जोरदार है ना ताड़ियां मार दो दर्शक वीरो जोरदार ताड़ियां मार दो जोरदार ताड़ियां दे विच असमे जोरदार ताड़ियां दे विच पार जिहड़ा रेडर देश से जुड़ी है प्रिंसीपल साहब नौजवान देश से जा जुड़ी है प्रिंसीपल साहब 500 का नोट कढ़ी फिरदे सी जाफी लई पर अंक रेडर लै गया। उधर कहिंदे भी बन्नी दी मैदान दे विच फिर कबड्डी पई हुई है यह है नौजवान इंद्रजीत सिंह बन्नी भरमे जी जोसे वाला। उधर कहिंदे भी शरना डगर रमाणे बिड़दा लो मुकाबला जोरदार है कि टक्कर पै गई शेरों की टक्कर पई हुई जानदार नहीं रीसा ना ताड़ियों मार दो दशमीरो यह पॉइंट बन्नी नौजवान दोषी है फाइनल मैच वर्गा मैच है लो अगली कबड्डी जी सुखवीर सरावां की है
एक बारी ताड़िया मार दो दर्शक प्रिय इस नौजवान के नाते। उधर कौन मैन का बलि पुत इस नौजवान को रोकने का यत्न करता है। लो सरामा पिंड सुखवीर की कबड्डी से हुण कौन वेखो असमें पम्मा सुहाने पिंड का नौजवान ने कि पिछे पिछे आउंदा मेरी पैड़ वेंदा ही निगा निगा मारदा ही वे मेरा लौंग वाचा पर लौंग नहीं लभणा गल दूर की हो गई है। लौंग नहीं लभणा गल दूर की हो गई है। इधर सैंपली साहब की धरती का हैपी मारदा होया मोटिया पट्टा ते थापी। उधर कहिंदे वी शरना मैदान दे विच डगर रमाणे पिंड दा भरिया होया कलावा आ पूरी कोशिश है कि जत्था मार के कुड़की पाली लत्तां नूं लाओ ताड़ियां मार दो दर्शकियो। यह शरना डगर रमाणे की धरती का जिस नौजवान ने जफा लाया बहुत अच्छा। दोनों टीम अगलियां भी खेडण लई तैयार ने बिल्कुल। और उधर बेनती है भी जिहड़े साडे पुराने जिन्हां सितारां दा विशेष तौर ते अज मान सम्मान होना है वह सारे जिहड़े स्टार स्टेज दे लागे पहुंच जाणगे। जिन्हां पुराने सितारां दा विशेष तौर ते अज मान सम्मान होना है उन्होंने बेनती है कि साडी स्टेज दे नेड़े पहुंच जाणगे। स्टेज दे बिल्कुल नेड़े साडे वीर पहुंच जाणगे। सारे वीरां लई फिर तो बेनती है जिन्हां दे विशेष तौर पर मान सम्मान दी। बहुत अच्छा। फिंद साहब नूं भी बेनती है कि वह भी स्टेज के नेड़े पहुंच जाएंगे। इधर बन्नी दी मैदान दे फिर कबड्डी पाई हुई है। इधर चार मामा दे बली पोतां दे विच हुण वेखो असमें शरना डगर माणे पिंड दा एक बारी ताड़ियां मार दिओ बन्नी दे नाते। यह समाणे खुरद पिंड दा बन्नी जिस नौजवान ने अगले पैण का वादा अपनी टीम दे उस्से कर दिता है। इहदे नाल ही जिहड़ा मैच समाप्त हो चुका है ते इस मैच का रिजल्ट तुहाडे नाल सांझे कर दिंदे आ। सस्पेंस बनिया हुआ है। आओ दोनों इस मुकाबले दे विच बड़ी सारी एक मिनट लेना तो आदा। हाँ जी हाँ जी। स्कोर दस दें एक बारी स्कोरर वीर नूं बेनती है कि स्कोर जिहड़े हेलो सरजीत सिंह इधर आ गए इधर कर दिओ आ गए इधर पॉइंट अपने को दसो जत्थो पॉइंट दस दिओ कौन जित्तिया है फाइनल च कौन पहुंच गया इस मुकाबले दे विच। फरीदकोट की टीम दे पॉइंट ने 34। रोपड़ की टीम के पॉइंट ने 35। ताड़िया मार के एक बार जोरदार अपने पॉइंट नाले रोपड़ की जी टीम इस मुकाबले चो जित रही है। क्या बात है क्या बात है। बहुत अच्छा बहुत अच्छा। बेनती है जिन्हें भी वीर सामने बैठे ने प्लीज वो शांति बैठ जाए क्योंकि तुहाडा अपना मेला है। ये सारे एनआरए वीर इंग्लैंड तो चल के आते हैं हर साल कितना समा लाते हैं कितना पैसा लाते हैं। प्लीज बेनती है जिहड़े खिडारी भी बैठे ने ताके तुहाडे लई भी बेनती है भी तुसीं भी थोड़ा पिछे चले आओ भाई श्री उन्हां वल्लों बेनती है भी आपां सारे वीर डिसिप्लिन जिहड़ा बना के रखी। और बेनती है हुण तो कोई भी वीर जो अगे ना आवे नैक्सट जिहड़ा सैकंड सैमीफाइनल मैच है हैलो वह मैदान के हूँ जा रहा है। सुखा साड़ा वीर कड़ियाल इस मैच के रनिंग बोल जे साझे करे। हाँ जी लो तरन तरन वर्सेज हुशियारपुर दोनों टीमों के दरम्यान दूसरा सैमीफाइनल उस तो बाद फाइनल होगा रैसलिंग का उस तो बाद कबड्डी का फाइनल होगा। समझ लो भी 2.5 लाख तो नेड़े आ गया जितने वाली टीम दे जो तो फाइनल जितेगी फिर पता लगेगा 2.5 ते ही खड़ते ने या फिर 5 लाख ते हाथ पाउंदे ने। बहुत अच्छा। अगे ना भी जायो वलंटियर किसी नूं घूरियो ना इन्हां नूं बैठे रहण दिओ इत्थे। लाल जी दूसरा सैमीफाइनल मैच जिहड़ा अज दे स्केट मेले का तुसी देखण जा रहे हो बहुत ही वधिया मैच है। अज श्री आनंदपुर साहिब की धरती ते पूरे यूके क्लब का वड्डा योगदान है। अज जिन्ने भी नेट दे राही साडे यूके दे जिन्ने भी एनआरआई वीर साडे स्टेट मेले दे नाल जुड़े हुए ने नेट दे राही सुखे जे मैं ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का जिक्र कर लवा मेरे को कुछ ना ने बाकी मैं थोड़ा धन्यवाद ही होऊंगा। जरनैल सिंह जैला जूके दविंदर सिंह
ਭਿੰਦਾ ਜੋ ਕਿ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਲਿਟ ਜੋ ਕਿ ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਚੁੰਨੀ ਜੋ ਕਿ ਹਰਨੇਕ ਸਿੰਘ ਨੇਕਾ ਜੋ ਕਿ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੁਰਨਾ ਮੌਲਾ ਜੋ ਕਿ ਔਰ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਪਿੰਕੀ ਜੋ ਕਿ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਸੋਤਾ ਜੋ ਕਿ ਕੁਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਜੋ ਕਿ ਕਮਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕੋਨਰ ਜੋ ਕਿ ਹਰਮੇਸ਼ ਸਿੰਘ ਕੋਨਰ ਰੁੜਕੀ ਜੋ ਕਿ ਪਿਆਰਾ ਸਿੰਘ ਜੋ ਕਿ ਬਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੰਘੇੜਾ ਜੋ ਕਿ ਸਰਬਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਰੇਵਾਲ ਜੋ ਕਿ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੋ ਕਿ ਇਹ ਸੱਜਣ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ਿੰਗ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਲਿਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਔਰ ਇਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਕੁਝ ਨਾਂ ਨੇ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਭਜੀ ਖੀਰਿਆਂ ਵਾਲੀ ਵਾਲਾ ਪੱਟਾ ਜੋ ਕਿ ਇੰਦਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬੜੈਦ ਜੋ ਕਿ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਪੰਮਾ ਜੋ ਕਿ ਬਲਰਾਜ ਸਿੰਘ ਉਦੋਂ ਜੋ ਕਿ ਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਔਜਲਾ ਜੋ ਕਿ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੋ ਕਿ ਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤਾਰਾ ਜੋ ਕਿ ਕਮਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਸੰਘਾ ਜੋ ਕਿ ਦਿਲਬਾਗ ਸਿੰਘ ਬਾਗੀ ਜੋ ਕਿ ਹਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਿੰਦਰ ਜੋ ਕਿ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ਾਹ ਜੋ ਕਿ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਉੱਪਲ ਜੋ ਕਿ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਜੋ ਕਿ ਕਮਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਰੇਵਾਲ ਜੋ ਕਿ ਲੋਕੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤਿਲ ਫੁੱਲ ਭੇਟਾ ਕਰਕੇ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਜੱਗ 'ਚ ਪਾਇਆ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਣੀ ਹੈ ਕੁਝ ਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜ ਸੱਤ ਹੋਰ ਔਰ ਰਾਜਵੀਰ ਸਿੰਘ ਸਹੋਤਾ ਰਾਜਾ ਜੂ ਕੇ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਪੱਡਾ ਜੂ ਕੇ ਜਸਪਾਲ ਸਿੰਘ ਥਿੰਦ ਜੂ ਕੇ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਬੌਲਾ ਜੂ ਕੇ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੋਠੀ ਜੂ ਕੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੁਲੇ ਜੂ ਕੇ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਿੱਟੂ ਜੂ ਕੇ ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਜੂ ਕੇ ਅਜਮੇਰ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਮੇਲਾ ਜੂ ਕੇ ਮੱਖਣ ਸਿੰਘ ਸੋਤਾ ਜੂ ਕੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਪਾਲੀ ਜੂ ਕੇ ਨਾਜਰ ਸਿੰਘ ਧਾਰੀਵਾਲ ਜੂ ਕੇ ਦਿਲਬਾਗ ਸਿੰਘ ਅਟਵਾਲ ਜੂ ਕੇ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੈਪੀ ਸੰਧੂ ਜੂ ਕੇ ਇਹ ਸੱਜਣ ਸੀ ਪੂਰੀ ਲਿਸਟ ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦਿੱਤਾ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ ਜੂ ਕੇ ਦੇ ਇਹ ਉਹ ਹੀਰੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਘਾਲ ਘਮਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਸਵਾਂ ਦਸੌਂਦ ਕੱਢ ਕੇ ਇਹ ਗਿਆਰਵਾਂ ਔਰ ਹੋਲਾ ਮਹੱਲਾ ਕਬੱਡੀ ਅਤੇ ਰੈਸਲਿੰਗ ਦਾ ਮੇਲਾ ਸਜਾਇਆ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਣੀ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਹੀਰੇ ਨੇ ਔਰ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵੱਸਦੇ ਨੇ ਮਿੱਤਰੋ ਇੱਥੇ ਤਿਲਚੌਲੀ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਤੋਂ ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲੋਂਗੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਉੱਦਮ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਲਈ ਕਰੋਂਗੇ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਦਿੱਲੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਤੋਂ ਵੀ ਕਹਾ ਲਿਆ ਕਿ ਟੀਮ ਬਣਾਵੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀਆਂ ਮਿਲਣ ਫਿਰ ਮੈਂ ਮਾਈਕ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਔਰ ਭੁਪਿੰਦਰ ਪਿੰਦਾ ਜੀ ਨੂੰ ਅਤੇ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਡਾਕਟਰ ਦਰਸ਼ਨ ਬੜੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਬਾਹਰਲੇ ਪਾਸੇ ਬੈਠੋ ਇਹ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੈਸਲਿੰਗ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਹੋਵੇਗਾ ਫਿਰ ਫਾਈਨਲ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਲਾਦੀ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਵੀ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਹੈ ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸ਼ਰਦਈ ਵਰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਇੱਧਰ ਚਿੱਟੇ ਕੱਛਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਹੈ ਤਰਨ ਤਰਨ ਦੀ ਬੜੀ ਟੱਪ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੈਕਿੰਡ ਟੀਮ ਮੰਨੀ ਗਈ ਹੈ ਜਦ ਸੁਖਮਨ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਵਾਲੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਦੀ ਸੋਹਣੀ ਖੇਡ ਵਿਖਾਈ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਤਰਨ ਤਰਨੀਆਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਗੋਦੀ ਚੱਕਿਆ ਪਰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਦਰਸ਼ਕ ਨੇ ਐਸਲ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਐਂਟਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਇਹ ਸਾਡੀ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਸੋ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰੋ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਇਹ ਖੇਡ ਮੇਲੇ ਕਰਵਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਇੰਟਰਨੈਟ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਮੈਚ ਤੱਕ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਾਰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਹੈ ਇਸ 11ਵੇਂ ਹੋਲੇ ਮਹੱਲੇ ਦੀ 11ਵੀਂ ਚੈਂਪੀਅਨਸ਼ਿਪ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਦੱਸੋ ਕਿੱਥੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਅਸੀਂ ਜੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ ਸਲਾਹ ਤੋਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਹਰ ਕਥਾ ਲਾਇਆ ਕਰਾਂਗੇ ਹੁਣ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਭੱਜ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਚੋਰੀਓ ਕਦੇ ਇਕੱਲੇ ਵੀ ਆਈਦਾ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਵੀ ਆਈਦਾ ਤੇ ਆਪ ਵੀ ਖੇਡਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਕਬੱਡੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਪੜ੍ਹਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀ ਪੂਰਾ ਨਾਂ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਰਮਲ ਸਿੰਘ ਜੋਲ ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਡਾ ਅਸੀਂ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੁੜ ਮੁੜ ਆਵੋ ਪਿੰਡ ਦੀ ਯਾਦ ਸਭਾਵੇ ਜਿਵੇਂ ਗੁਰਦਾਸ ਮਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ
थैंक यू सर, थैंक यू। मुड़ मुड़ याद सतावे पिंड दियां गलियां दी। ए यार खीरा वाली वाला किड्डा खूबसूरत इंसान यार खड़ा है भाजी, इनू भाजी क्यों कहंदे सी ए भी मैं पुछूंगा कदे। लाल जी क्या बात है यार, इधर मैच शुरू हो जा रहे है, कहंदे दुनिया दी गल झूठी, इत्थे कोई किसे लई मरदा नहीं, जान देण दा फैसला बड़ा बड़ा ते कोई सुई चुभी भी जरदा नहीं, सुखिया रब लै जावे गल वखरी, मौत वल आपे पैर कोई धरदा नहीं। ला दी पहली कबड्डी हरजीत गगो बूहा तरन तारन जिले का टॉप दे प्लेयर दे विचो पहली कबड्डी हरजीत गगो बूहे वाले ने पा दिती है। सोहनी खेड का मालक मेरे वीर इस वक्त कबड्डी पाता हुआ है, हरदीप ना है इस खिडारी का, बहुत ही टॉप दे प्लेयर दे विच नाओ मेरे वीर, जिला खेडना कोई माड़ी मोटी गल नहीं, जिले दे विच उही खेडदा है जिन्होंने मेहनत लाईया। हुण इधर माला यूएसए वाला मेरे वीर कबड्डी पा दिती, जिला हुशियारपुर की धरती का एक कबड्डी का स्टार कबड्डी पाता हुआ है, सामने गिंदर भूरिया वाली का बाजू बैंकों वाला हैप्पी चोला साहब से अर्श आ कहते हैं भी गिंदर भूरिया वाला कबड्डी का जाफी असत, माला यूएसए वाला कहते जब पॉइंट लेके जाता फिर शाल जरूर मारदा माला यूएसए वाला, तो पॉइंट जेडर के हिस्से के जुड़ता हुआ है। अगली कबड्डी कहते हैं भी जिला तरन तारन की तरफों रेशम सिंह ना है इस खिडारी का पाँदा हुआ कबड्डी, पैंतियां कबड्डिया ने चढ़ चढ़ के देखदा आनंदपुर खड़ खड़ के। अज होला महला ग्यारहवां है, दर्शक दूरों दूरों आए हुए ने, शानदार जफ्फे दियां गल्लां कीतियां गईयां ने, ला दी सलामू, बहुत ही टॉप दे जाफियां दे विच नाओ शानदार कैंची लगी हुई है सुखदेव पॉइंट जाफी दा। हां जी बड़ी साहब, इधर लाडलियां फौजां साढ़े विदेश तो आए अंग्रेज लोगों लिए चंबा बने हुए ने, मैं इन्हों आखदा कदे बाबा जी का गेड़ा इंग्लैंड भी लवा दो, थोनों पग बननी दस देंगे। लाल जी बहुत सोहना पॉइंट, फौजी शाम चौरासी वाला अपनी टीम के हिस्से जुड़ता हुआ। इधर मखण सिंह नाम पूरा है मेरे वीरियो, मखण मखी कला वाला, और इधर मखण चिड़क का सिखांदरू है, बहुत सोहनी कबड्डी खेडता है, पई हुई कबड्डी मखण दी है, और दूजे पासे हरदीप, एक हरदीप ताऊ के नाम नाल मशहूर है, एक मेरे वीरियो आ सामने बाहो सजण सेठी रत्ते वाली है अपनी टीम के लिए कोशिश कर रहे हैं, पर पॉइंट हेलो सॉरी रुकावट के लिए खेद। और कुलवीर जिन्हें टेंटा का काम किया कुर्सियां का, वो मुख स्टेज के उत्ते आके सरदार रसपाल सिंह सीरा छमीपुरी मिल लवे, जे मेरी आवाज न सुनता है कुलवीर सिंह जिन्हें टेंट का काम किया इत्थे, और मेरी बेनती है इस मैच तो बाद पुराने खिडारियों का सन्मान करांगे, तुहानू पता ही है, मेरी बेनती आप नेड़े आ जान और तैयार हो हुंदे ने, इदों बाद असीं सन्मान करांगे फिर रैसलिंग वल होवांगे, और मेरी बेनती है कुलवीर नूं तो आके इन्हां नूं मिले टेंट वाला सज्जन। ला जी सभने कहिंदे ने आ भी खिडारी कहिंदे ने भी रेशम दे नाम नाल जाणिया जांदा जामे वाला, पैंदी हुई कबड्डी का मुल और होईआं ने हथ जोड़ियां, टैगर नाओ मेरे वीर टैगर के नाम मशहूर होया सांधरा वाला, बल्ले बल्ले हो गई है तारियां मार देनिया पॉइंट जिधर भी हो जाएगा, वाह ये पॉइंट जिला तरन तारन के हिस्से के जुड़ता हुआ है। अगली कबड्डी फिर कहते ने भी माला पावेगा, खेड के कबड्डी नाले शरीर भी बनाए ने, डौलिया कई यार टैटू खनवाए ने, गज चौड़ी छाती मोटे पट्टा उत्ते माण है डावलिया सुखिया, इन्ना शेर जिनी जान है डावलिया के विच, इन्ना शेर जिनी जान है, शेर जिनी जान दे मालक है गिंदर ने कोशिश की पर पॉइंट जिहड़ा नौला लै गया है। सामने पई हुई कबड्डी हरजीत गगो बूआ, इधर जसवंत खड़ग जी उत्तम खेड कबड्डी के बादशाह जिन्होंने इस खेड मेले का लेखा जोखा कहते ने भी जुगा जुगा तो किया है, अज फिर इस खेड मेले का जिहड़ा लेखा जोखा है जसवंत सिंह जी खड़ग उत्तम खेड कबड्डी वाले, उन्होंने मैं मुबारकबाद दिना इस खेड मेले की,
बहुत बहुत मुबारकबाद है जसवंत खड़ग जी तुहानू। पई हुई कबड्डी कहिंदे ने भी सेठी रत्ते वाली है, मदरा जा कद पाउंदा हुआ कबड्डी देखना है। एक पासे अरश उच्चा लंबा कद सुखमन का वीर, आ कहिंदे ने भी बाजू बैंकां वाला कबड्डी का आशक पर पॉइंट जिहड़ा सेठी दे हिस्से जुड़दा हुआ है। हैलो बड़ी साहब ने हुणे दस्सिया सी कि जिहड़ी परंपरा शुरू की है आनंदपुर साहब स्पोर्ट्स क्लब ने नामी खिडारियों नूं सन्मानित करन दी, उसे परंपरा नूं जारी रखदिआं जिहड़े चार इस बार खिडारियों का सन्मान किया जाना, मैं उन्हां दे नां दस दिआं। पंज खिडारी ने, पहले ने बलकार सिंह पिंड हरनामपुर कपूरथला, सिकंदर पहलवान पिंड आलमगीर लुधियाणा, हरप्रीत बाबा पिंड कमालू स्वैच बठिंडा, ये इंडिया के कोच भी रहे हैं बड़ी साहब कहिंदे कबड्डी दे, सुरेश कुमार ये रोहतक ते हरियाणे तो ने, ते लोकल खिडारी साढ़े इलाके का कबड्डी का नामी खिडारी करम सिंह पिंड अगमपुर आनंदपुर साहब, इन्हां खिडारियों का सन्मान किया जाना। मैं बेनती करांगा इन्हां पंजां नूं कि मेन स्टेज के नेड़े रहन, धन्नवाद। लाल जी एक पासे कहिंदे ने भी सुखमन का वीर है और ये पॉइंट जिहड़ा फौजी के हिस्से के विच जुड़दा हुआ है, अगली कबड्डी फिर कहिंदे ने भी मखण के हिस्से के विच जुड़दी है, मत्था टेकदे ने गभरू अल्लाह ताला नूं याद करदे ने। पई हुई कबड्डी कहिंदे ने भी मखण मक्खी कलां वाला इस वक्त तरन तारन जिले का मेरे वीर बेहतरीन खिडारी टाइगर ने जिहड़ी कोशिश कीती पॉइंट रेडर दा। हां जी बड़ी साहब, इधर कुदा कोई चिट फड़ा गया, अमरीक किथे है भाई बोलदे आ, किथे अमरीक सिंह कुदा? वो कहिंदा साडा तां वो हाल आ इंग्लैंड च भी आया बंदा तुरी जनानी दिन रात गए बंडे, कम प्यारा चमनी प्यारा कम ने ऐसे चंडे, भुख लगी तां गया किचन विच खाते फुलके रंडे, बेहे टुकड़े चुभन गले विच जिवें थोर दे कंडे, ना ही किसी ने कट्टियां मूलियां ना ही कट्टे गंडे, आपे संगिया चाह बनाई आपे वाले अंडे, कई बार विच इंग्लैंड दे ऐसी बहुती हुंदियां भी रंडे। लाल जी बहुत ही शानदार कोशिश की, कहिंदे ने भी अर्श चोला साहब वाले ने, पर कहिंदे ने भी ऑफिशियल साहबान कहिंदे ने भी पॉइंट जिहड़ा ये मालो दे हिस्से दे विच जा जुड़िया। सोहना मुकाबला खेडिया जा रहा है, दोनों टीमों के दरमियान हिक वाले चोर दीआं गल्लां जिहड़ियां कीतियां जा रहीयां ने, कहिंदे गल्लां करदे ने यारो जिहड़े वड्डियां असीं उह वी अजमाए होए ने, कई यारां नूं धोखा दे दिंदे असी दुश्मना नाल भी वादे नभाए हुए ने, कौडी खेड नहीं सी सुखिया जिहड़े पसंद करदे ओह अज श्री आनंदपुर साहिब दी धरती ते आए हुए ने, ओह अज श्री आनंदपुर साहिब दी धरती ते देखो गभरू ने। हां जी बड़ी साहिब देखो गभरू रैफरी चुन के लाए ने, किसी नाल कोई बेइंसाफी नहीं करनगे, रैफरियां ते टेक रखिया करो, अगले साल तो सानू सबक दे रहे हो, असी कार्ड शुरू करांगे जिवें हरभजन भजी ने कहा सी खीरे वाले ने कि जिहड़ा मुंडा नहीं मनदा और लाल पीला कार्ड हरा उहनूं चेतावनी वालों मिलिया करेगा। काफ़ी कुछ कबड्डी दे विच तब्दीलियां लिआउण वालियां ने, हौली हौली तुसीं वी सिखावोगे और मेरी बेनती है रैफरियां ते टेक रख्या करो। लाल जी मुकाबले दे दरमियान कहिंदे ने भी रेशम कबड्डी पाउण दे लई उच्चा लंबा कद इस नौजवान दा, तरन तारण जिले की धरती का मेरे वीर नौजवान माझे का मजाल जट, हल्का जिहा टच कहिंदे ने भी हरदीप नूं कीता ते पॉइंट रेडर के हिस्से के जा जुड़िया है। सोहना मुकाबला, कहिंदे साढ़े जखमां तो बन गए निशान, निशाना बारे लोग पुछदे किवें मुकरी दा करके जबान, बेजबाने आण पुछदे कम करना ना होवे एवें लारा नहीं लाईदा, जान तो प्यारियां दा सुखिया दिल नहीं दिखाईदा। इधर कहिंदे ने भी रसाला सातो वाला हल्का जिहा टच कीता ते अंक कहिंदे ने भी सेठी दे हिस्से दे विच जा जुड़िया है। नाल ही इधर पहल